थैंक यू दक्षा. स्पेशल गेस्ट पीपी पारिक सर, आर स्पीकर्स जतिन हरजाई भैया एंड राहुल लखवानी जी एंड प्रोग्राम डायरेक्टर आर ए शर्मा जी, द लाइवली पार्टिसिपेंट्स चेयरमैन अनिल यादव जी एंड कुलदीप गुप्ता जी सेक्रेटरी जयपुर ब्रांच. आई वेलकम यू ऑल ऑन द बोर्ड ऑन बिहाफ ऑफ जयपुर ब्रांच ऑफ सीआईआरसी ऑफ आईसीआई इन दिस सीरीज ऑफ जीएसटी एनालिसिस ऑफ ऑन इंडस्ट्री स्पेसिफिक analysis. And today Jaipur branch is doing wonderful under the able leadership of Anil Yadav ji and secretary Kuldeep Gupta ji for providing this type of program, which is happening first time in India, that we are analyzing the GST in the different industry. Moving further, today we have with us our special guest PP Parikh sir, because it is always very refreshing and rejuvenating and remembering to have words of wisdom by PP Parikh sir, because the people of my age are very happy and benefited by the words of wisdom of Parikh sir, because he is carrying the age more than the experience. He is carrying the experience more than the age of mine. So moving further, today we have with us the master blaster opener of Indian team, former Jatin Harjai sir and Rahul Lakhwani sir, who are beloved GSTCA member of our fraternity, who is going to deliver on GST on this industry specific analysis on mining, cement, automobile and manufacturing. Why I called them master blaster opener like Sachin Tendulkar and Virendra Sehwag jodi, because sometimes they hit sixes and fours by giving their aggressive views, and sometimes they take one or two singles by giving their sophisticated views to safeguard the clients and to make them understand about the integrities of GST law. I would like to thank all the participants for joining this program, which is happening first time in pan India basis, like this of this industry specific analysis. And at this juncture, I would not like to thank the Mark Zuckerberg of Facebook and WhatsApp for providing us in their absentia, for providing us this opportunity of making the members aware about the program by their Facebook and WhatsApp. And secondly, the developer team of Zoom app in their absentia again for providing us this video conferencing applications and platforms so that we could connect by this medium in this COVID situation, and we are gaining the knowledge, we are gaining the experience by different speakers from pan India, because might be in physical conferences we could not have the maximum speakers on our board, but in online platforms we can have all the speakers, and we are gaining the experience from their words of wisdom. So at last, welcome all the participants and all the distinguished guests. Thank you. Thank you, sir. Now, I would like to introduce our today's guest, PP Parikh sir, Bhamasa Award winner, a practicing chartered accountant, educator, motivator, a philanthropist. Sir is law graduate and has chartered accounting for about 38 years. Sir's list of accomplishments is a quite long one, which includes serving as an independent director to multiple banks,
and his one of the most noble works includes being a founder trustee of RCA Foundation, a trust formed to help economically challenged boys residing in rural areas to pursue career goals. Being in his presence and learning from him is truly an honor. Thank you, sir. Over to you, sir. मारिक सर का वीडियो ऑफ दिखता है। मारिक सर हाँ आए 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 आगे सर आगे राम उतार जी बुलाते तो आ जाते। शुड आई स्पीक? हेलो यस सर हाय शुड आई स्टार्ट? यस सर Okay, thank you. Respected seniors, whoever is present in this, and my immediate senior is Mr. R.A. Sharma, who I am starting with. My younger brothers and sisters, it is indeed a pleasure to be associated with the branch once again as a speaker after a very long time. As Ramatarji when asked me and told me to speak some things, I said, what is the subject that he told about GST? I said him that GST is as strange to me as Washington. I have never entered into such department. I have never entered into GST department. I have never done anything as far as GST is concerned. But being an elder brother to me, I couldn't say him no, but he then the comfort was given to me by the chairman that he said, it is not the subject you have to speak, you have to speak on a general subject, and I think that is the best subject for me to speak because there is no boundaries, no limitations, no restrictions. So I would be generally speaking about the economy challenges and the professional development and the challenges to the graduation journey. And what is the time allotted to me? So I will try to finish that. 10 minutes, 5 minutes, kita chairman. 10 minutes, le sakte sir. Okay. Parik sir, if you can hold your microphone a bit closer, it will be great. Microphone, how many are you getting? What was Now it's. Now it's. Yeah, it's good. Thank you. Okay. आजकल क्या होता है छोटों के सामने जवान थोड़ी कम निकलती है. That's why it's better to look at me. Anyway, as I said, I would be speaking on the general subject, and I will largely be confining myself to the profession only and the general situation at present due to the COVID. As we are the fortunate that the ICAI is the sole licensing or regulatory body for financial audit and accounting profession in India. This was the history. Now we all are aware that chartered accountants nowadays are involved virtually in every sphere of economic transaction, which is the great opportunity to the profession. And at the same time, when the opportunity comes, it brings the challenges and risk with that, as we chartered accountants are supposed to address these challenges and difficulties and exploit the opportunities. Traditionally, CA profession was confined to auditing or maximum taxation related services, but now the sphere of profession have increased manifold and in many directions, which exposes us to compete with other professional or of other streams also. The most important work earlier for the chartered accountant was accounts, auditing, income tax or other taxes, but with the opening of economy and the world became the global village, the opportunities for CAs are neither confined to any geographical area or confined to a limited specific area of commercial world, but he is expected to be an expert of many things, including in-depth knowledge of subject, analytical skill, execution, delivery, and to present it before the authorities in a manner which is convincing to them. I feel to be on the top of the professional services, a chartered accountant has to keep himself abreast with the latest happening, not only in the country, but across the globe. Keep on learning, or rather becoming expert on subjects in which he wants to practice. Advise the government for economic and financial policies. As we all know, the word chartered accountant itself gives a trust to the government
bankers, financial institutions, lenders, tax authorities, shareholders, and other stakeholders in the economic activity of the country in the one form or another. When there are expectations of the various stakeholders from the chartered accountants, poses various challenges to the professionals, professionals to come up to the expectation of various stakeholders, competition with other professionals other than in audit, for which also few institutions are trying hard. As you must have heard, the Chartered Company Secretary and ICWA are also asking for the audit assignments. Automation, IT development, because IT development has taken a lot of basic work earlier, those were done by the small firm chartered accountants of accounting and analysis and all. These things have been taken away by IT, and the IT is, as a revolution, is doing very good assistance to the profession also, but it has challenges the practice of the chartered accountants to that extent also. There are challenges, but at the same time, these also offer opportunities to us for do better than the other so-called competitors and create a brand image of the profession with our professional knowledge, excellent skills, commitment, honesty, sincerity, and keeping the interest of the institution at top rather than earning money. I also feel that as a citizen of this country, it is our duty to abide by the law, develop harmony amongst the various classes of society, status-wise, geographical-wise, caste-wise, or any other type of category which is part of our country. As I mentioned earlier, with the lapse of time, now opportunities are coming in the way of growth of profession. More particularly, I would like to draw attention to GST. The two experts are today's speaker on that. IT, NCLT, and other opportunities in the financial and other technical consultancy, etc., to meet or to deliver up to the expectation or better than expectation, I suggest to achieve all that, one should have patience, habit of updating oneself with the latest and sharpening his skills. Not to indulge any activity which is unlawful, control the greed, shortcut, quick money making, or get the success, monitoring due diligence of accounts from lender side, the chartered accountants are lacking. All these are the opportunities to us, but I personally feel nowadays the youngsters are coming with a very good expression is skill, but now earlier the old chartered accountants of my age and before that, there were some limitations of expressing their views, but now the youngsters are being very good in their expression, and I found few of them are so fantastic that at time I learned from them. Friends, all this I had spoken about the profession, but as we all know, due to COVID-19 has thrown the world economy into disarray, the worst recession in 3 centuries, as said by British Prime Minister Boris Johnson. As you know, Boris Johnson has said that this is the worst recession in 300 years. The COVID lockdown has a spike in joblessness and a drop in labor force participation. As per the recent study, a contraction in the global GDP would be plus 170 million more people into extreme poverty. We all know that India accounts for half of the additional poor. As per the study conducted in India, there are about 7.5 crore Indians who live with the earning less than ₹142.30 per day. As we all know, India has lifted 270 million people out of extreme poverty between 2005 to 2017. The achievement is now under threat. As we all know, the Union government realized the seriousness of the situation and announced their fiscal package of 20 lakh crore to provide stimulus, especially in the rural areas. As you all know, the tax-paying public in USA is 40% of the population, but in India, it is less than 10%. The legal activism is also taking shape, and very recently, the Gujarat High Court in the recent ruling upheld the claim of CSR funds despite the bar placed in the same from 2005-15 onwards. This is the recent ruling of the High Court which has allowed the expenses of CSR as an allowable expenditure. As we all know, Government of India has responded to the problem posed by the COVID and have extended the last date of various tax provisions, including investment in the eligible investments for taking deduction, exemption to counter the hardship being faced by the SSE in times to come. The government has also addressed to non-residents flight of hopefully staying due to COVID change in the status of residence.
whereby they become resident and huge liability will come on them. This aspect has also been addressed by the government. However, if the one situation which is still under constitution to the best of my knowledge is that 1% who is manager of the artificial entity, say company, and he remains in India beyond the period prescribed, then the overseas company will become the domestic company as per the provisions of Act. It may create some issues, and I understand the government of India is aware of this problem and considering this issue, as this issue has raised by the OECD. The guidelines raises these issues concerning cross-border workers standard in the country which is not their country of residence. These issues may have impact in the tax treaty between the countries. The government of India has also rationalizing the tax rate as due to economic slowdown, Indian companies are facing competitive disadvantages because of higher cost of capital, poor infrastructure, challenging business environment, cumbersome legal system, rigid labor laws, high cost of power, real estate, in spite of reduction in the corporate tax. You all know it is still effective rate comes to about 34.91%, and if they avail the exemption, effective rate then comes to 27.81%. However, government of India has given one more option if the company opts for foregoing exemption and deduction, even then effective rate comes to about 25.1%. The government of India, to boost the economy, has also given a lower 15% plus charges, which comes to about 17.1%. All these rates for the new unit have been reduced, but a study should be conducted with the all neighboring nation and other competitive conditions to make it more competitive and easy to do business from easy to do business in India to attract the investment and the employment. It was therefore been suggested that a uniform rate of 1% for all the countries will make an attractive destination, because a uniform rate of 15% for all the companies will make an attractive destination because of large domestic market India have and become a regional manufacturing hub. Friends, as I said that the pain comes with opportunity, COVID-19 pains can provide opportunities for new ideas, opportunities for which India should come up with a new framework policy to convert the challenging opportunity and deal with the crisis. COVID-19 is an unprecedented pain, but such situation provide new COVID-19 has infected nearly 500,000 lives. The sudden halt in the economic activities and employment are far worse than anything on record in depth and history. The economics of developing countries are armored by drastic but necessary measures to protect people's health and destruction in supply chain, tourism, remittances and commodity prices. The poorest and the most vulnerable level segment of the population are always affected disproportionately, as we all know, during such economic lockdowns. This is creating a big challenges to the segment of the population of this country. As we all know that current crisis is global challenge and it requires a global response. In my opinion, international tax cooperation is must be part and parcel of this set of effective and well-coordinated multilateral actions to respond to this crisis. In order to extend fiscal scale, it is more urgent than ever to work together to fight tax evasion and tax avoidance, including illicit financial flows. Taxation is profoundly affected by pandemic. COVID-19 will change taxation in at least three important ways, in my opinion, is with lasting implication. First and most immediately, taxation play a role at this current crisis stage in helping to sustain universal access to basic goods and services through lifeline measures vulnerable to COVID-19 and its economic impact are very different across social groups. In my opinion, taxation can help compensate for this uneven playing field for progressive taxation. To increase the importance of an addition to an international cooperation now being carried on in the inclusive framework and UN Tax Committee. Finally, I feel that crisis bring even more importance to fundamental work already being carried out by the many lower income countries with assistance from PCT, Patent Corporation Treaty, and partners and others provide us to reform during. For friends, I said in the beginning that challenges come with the opportunity, and government authority and ICAI are working hard to open the newer areas of practice for services by qualified or semi-qualified professional. Now professionals have an opportunity to work other than traditional accounting, auditing or taxation activity as under the representation in NCLT or act as an insolvency professional, arbitration, assisting government in making FEMA, formation of industry policy and other policies where the finance is involved, representing company up to criminal income tax and other taxes. These are the traditional practice, advising on
nowadays the lot of industrial houses are taking advices from the chartered accounts to identify the location for putting up of their unit, keeping various things into mind, and rendering unparalleled services into IT sector at different locations across the country. Friends, before I conclude, I must say that any professional, if he wants to success, he should keep himself latest abreast in the latest happening, shying from doing any wrong work, devoting required time to profession, and not doing anything illegal, unethical, or immoral act either with a client or any authority or even a common man. As you all know, that any single member brings the bad name to the whole community of chartered accountants. My only suggestion to very intelligent, very enthusiastic, very energetic youngsters who have proven their mettle before seniors and have earned their name in the various field of profession, not only in Jaipur, Rajasthan or India, but across the world. This is the duty of all elders, that we should set an example for them to do only those things which can bring glory, reputation, economic strength, and brightening the name of the ICAI. With these words, I conclude my special address to the worthy members of this profession. Thanks to Chairman of the branch for giving me this opportunity and of this honor to address you all. Thanks once again. Am I in time or time exceed over here? Thoda sa over here. Okay. Yeah. Thank you. Thank you, sir. Now I would like to invite Sri Jatin Hazare, who is in practicing advocate and practice the chartered accountant for more than 15 years. Sir is consultant in the World Bank process for GST implementation for Government of Rajasthan. He is representative Institute of Chartered Accountant of India, Rajasthan Tax Consultant Association, Tax Consultant Association Jaipur, before Commercial Taxes Department. Its various levels in relation to modification in wealth laws of the state and development of GST. And so on. This is very long, sir, but without any delay, now I would like to call Jatin sir, who will present GST analysis on mining, manufacturing, automobile, marble, and cement industry. Over to you, sir. Branch Chairman Mr. Yadav, Secretary Kuldeep Ji, Session Chairman Parikh Saab, Sharma Saab, Daksha Ji, aur main kuch logon ke naam lene se reh gaya hoon, so I'm sorry, each and every participants who are there. A very good morning to all of you. I think meri screen ke upar kuch sketches aa rahe hain, so please remove them. Anyways, so at the outset, without wasting any time, I'll directly come to the point. See, when GST was brought up, so the basic idea behind GST was simplicity. And as of now, I will not answer, because each one of you know and have his own experience that how much simple is it is. Maybe for the peoples who are dealing in multi-locations, multi-states, for them, couple of things has become simplified. And for rest of them, like maybe SME sectors, we all know what has happened, how far compliances has been increased. But one thing is for sure, since it's a new law, so new interpretations of the, I would say new provisions, different interpretations of the new provisions would come into play. So whatever I'm going to discuss in today's session, it's going to be my own analysis of respective provisions. And what I believe is, what I considered as a law, that's very important. For me, supreme law of the country is Constitution of India. Then when we come to a specific legislation like GST, taxes on goods and services, then it's a parent law is GST acts of the center, state, and for that matter, integrated and compensation asset. So this is what the core law. Whenever we refer to some of the rules, rules are like a procedure. It is a delegated legislation, procedures. But if at any place rules are maybe contradicting the provisions of the act itself, I believe they are absolutely in contradict ultra virus to the provisions and may not be valid. But please mind, ye mere ya kisi aur ke kehne se invalid nahi ho jata.
it has to be said so by the respective courts. और courts का जहां तक मेरा सोच है या मेरा experience है, मैं ये कह सकता हूं courts में major जो दिया जाता है focus वो कानून के provision के ऊपर दिया जाता है, not on the circulars. क्योंकि काफी time हम ऐसा होता है कि circulars से govern हो जाते हैं. So that's not a correct practice. हाँ, अगर आपको circular आपके लिए beneficial है, assessee के लिए beneficial है, then law of the land says it is binding on the authorities. तो आप उसको यूज ले सकते हैं, बट अदरवाइज लॉ का इंटरप्रिटेशन लेने के लिए सर्कुलर को रेफर करना कोई ज्यादा जरूरत नहीं है. ये मैंने स्पेसिफिकली इसलिए कहा क्योंकि आज के मेरे डिस्कशन में आप पाएंगे कि कई जगह ये चीज आ सकती है, और पर्टिकुलरली ऑटो इंडस्ट्री के लिए ऐसा हुआ है कि कुछ सर्कुलर आए एंड आफ्टर दैट दे गॉट विथड्रॉन. So, ये वाली चीज हमें समझनी पड़ेगी कि वो इंटरवीनिंग पीरियड में जब वो सर्कुलर आके हमने अगर कोई अपना बिजनेस कॉल लिया है ऑन द बेसिस ऑफ दो सर्कुलर, सो दे मे नॉट बी वैलिड. सो आज का जो सेशन में जब मैं अपनी जो भी बात आपके सामने बोल रहा हूं, वो लॉ का इंटरप्रिटेशन मेरे हिसाब से क्या है, नीदर प्रो रेवेन्यू नोर प्रो डिपार्टमेंट, क्या लॉ है विच मे और मे नॉट बी एक्सेप्टेबल बाय द असेसिंग अथॉरिटी. जो हमारा सेशन है, चार इंडस्ट्रीज एज यू ऑल नो, इसमें आइडेंटिफाई हमने किया है कि ये चार इंडस्ट्रीज को मेन फोकस में रखना है. इसमें से दो दो पार्ट में डिवाइड किया है. आई विल बी हैंडलिंग मेजरली ऑटो एंड विद सम एम्फेसाइज ऑन सीमेंट इंडस्ट्री एस्पेक्ट. रेस्ट ऑफ द टू शैल बी डेल्ट बाय राहुल. एक जो कोट मेरे फर्स्ट फ्लायर के ऊपर ही लगा हुआ है, इफ यू हैव अ लुक एट दैट, कि if the you are collecting, your government is going to collect more taxes, then what is actually absolutely necessary is legalized robbery. Agar is quote ko hum recollect kare jab GST aane wala tha usse pehle ke time mein, ki kis tarike se GST laya gaya ya pehle kya bataya gaya, then you corporate both these industries. Cement, you all know, 28%. Auto industry, 28% plus something. Plus S, whatever applicable. So, शायद किसी ने कल्पना भी नहीं की होगी कि ये इस तरीके की रेट इन चीजों के ऊपर आएगी. क्योंकि जिस तरीके से हमें पहले बात थी कि कॉमन रेट आएगा, कॉमन रेट आने के बाद में ये बात हुई, चलो सेगमेंट के हिसाब से, दैट मीन्स इफ समथिंग इज वेरी वेरी नेसेसरी, नेसेसिटी इज आइटम विल बी देयर इन 5%, मे बी कंफर्टेबल एंड रेगुलर आइटम विल बी इन 12% एंड 18%. And luxurious item will be in 28%. And please mind, cess shall be applicable on sin products. So whenever I am thinking about industry, from if I thought about auto industry, so is it a sin product? I will also say no. एक जो छोटी कार है वो हर घर की आज की डेट में जरूरत है. So even I don't find, अगर मैं merits के ऊपर बात करूँ, तो I don't find even it getting fitted into 28%. Leave about cess also. Second aspect, cement, 28%. Is it in anyhow, it is a luxury, basic necessity to construct houses, offices, shops, jo basic necessity hai, wo 28% ke upar. So anyways, I think ye cheez bar bar hum logon ko kam se kam raise karti rehna chahiye respective forums ke upar. So at least kisi din kisi policy makers ke dimag mein ye wali cheez padegi ki ye kin cheezon ke upar humne kya tax rate kar rakha hai. ऑटो इंडस्ट्री से अगर मैं स्टार्ट करूं फर्स्ट ऑफ ऑल, तो बेसिकली मैंने दो मेजर पॉइंट लिए हैं जो कि इस वक्त के प्रेजेंट इश्यूज हैं ऑटो इंडस्ट्री के. नंबर वन, वैल्यूएशन रिलेटेड इश्यूज, जो कि कुछ केसेस में कुछ नोटिसेज आए हैं, लेकिन बहुत ज्यादा अभी नहीं आए, बट आई एम एक्सपेक्टिंग कि आने वाले टाइम में इन इश्यूज से रिलेटेड काफी नोटिसेज आने चाहिए, तो वन शुड बी गियर्ड अप फॉर इट. सेकेंड आस्पेक्ट इज जो कि जीएसटी जिस दिन से लगा था तब से लेके आज तक वो इंसेंटिव एंड डिस्काउंट वगैरह को लेके उसकी क्वेरी थमती नहीं है, इंक्लूडिंग दिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट, इंडस्ट्री ऑटो, सीमेंट मोर स्पेसिफिकली, दोनों में बहुत इंपॉर्टेंट है, एंड इवन द अदर देन दीज ऑल्सो. सो अगर मैं वैल्यूएशन से स्टार्ट करता हूं, और इफ आई स्टार्ट विद एन एग्जाम्पल, तो मैंने आपकी स्क्रीन के ऊपर एक सिंपल सा एग्जांपल रखा है कि जिसमें कि मैं बेसिक प्राइस अदर देन टैक्सेस मान के चलता हूं कि लेट्स से कार का प्राइस 10 लाख रुपीस है, देन देयर आर सम लॉजिस्टिक चार्जेस व्हिच वी ऑल नो दैट ऑटोमोबाइल कंपनीज चार्जेस. अब ये क्यों चार्ज कर रहे हैं, क्या नहीं चार्ज कर रहे, इसके लिए रीजनिंग अलग अलग हो सकती है कंपनी टू कंपनी.
Then there are maybe RTO charges, which are for registration. Second, third is insurance. So these are the some common charges for which an auto dealer takes a blanket payment and then gives the delivery of the cars. Though it is responsibility of insurance and registration is responsibility of the buyer. But normally what happens in more than 90% cases, the buyer gives a lump sum payment to the dealer. And then dealer on his behalf gets the registration and insurance done. Now the question comes, car ke upar TDS, TCS bhi lagna hai, toh TCS kis rate se lagna hai? CGST, SGST, CESS, iski rate hamare paas hai, CGST, SGST always 14-14, that means 28%. CESS is depending upon the category of car. Kis type ki car hai, uski category ke upar depend karega. KFC basically हम लोग छोड़ सकते हैं यहाँ पर because it is specifically for the Kerala state, not for other states. So question comes कि ये किस किस चीज के ऊपर कितना लगने वाला है टैक्स. अगर मैं बहुत आपको क्या डीलर्स नॉर्मली कर रहे हैं, क्या डीलर्स आप लोगों के जो क्लाइंट्स होंगे क्या नॉर्मली कर रहे हैं, अगर मैं वो आपसे शेयर करूं तो नॉर्मली what is happening is ये जो 10 लाख रुपए की बेसिक वैल्यू है इसके ऊपर जीएसटी लगाया जा रहा है, सीजीएसटी, एसजीएसटी, सेस लगाया जा रहा है. Now, is it correct or not? Let us examine one by one. थोड़ा थोड़ा मैं सबसे पहले एक बार लीगल प्रोविजंस आपके सामने शेयर करता हूं. किसी भी चीज के ऊपर जब हमको जीएसटी देना है जिसके ऊपर हमें, वहां पर एक टर्म कॉइन किया जाता है कि वैल्यू ऑफ सप्लाई. तो वो वैल्यू ऑफ सप्लाई क्या होने वाली है, इट इज बींग डिस्क्राइब बाई सेक्शन 15 सबसेक्शन 1. 15(1) सेज द वैल्यू शैल बी ट्रांजेक्शन वैल्यू. ट्रांजेक्शन वैल्यू मीन Price actually paid or payable will be transaction value. उसी के ऊपर आपको GST देना है. Except two situations, जबकि कोई non-monetary transactions नहीं हो, related parties के बीच में नहीं हो, तो transaction value would be the basically price on which the tax is to be paid. अभी उसके बाद transaction value में deeming fiction के तहत ये explain किया गया क्या क्या चीजें already always included. अगर आपने include नहीं किया हुआ तो जरूर कर लीजिए. Now there is a clause A which says any taxes which are levied under any of the law for the time being in force, wo usme include hoga. Number one, this is important. And then clause C is important. Jo important hai wo main aapke highlight aapke samne rakh raha hu. Kya important hai? Clause C says jo bhi incidental expenses hain which are being charged by the supplier to the recipient, wo usme include honge transaction value mein. Then a very specific phrase, very important phrase is there in the law which says, and please mind it, any amount charged for anything done by the supplier in respect of supply of goods or services. So aapne kuch bhi jo charge kiya hai with respect to that supply, that will be included in the value of supply. So that's very, very important. अभी इसमें एक चीज और देखनी चाहिए विच इज इंपॉर्टेंट. इट सेज कि किस टाइम में, एट द टाइम ऑफ और बिफोर डिलीवरी ऑफ द गुड्स और सर्विसेज और बोथ, सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ. सो एक हम क्या बात कह रहे हैं कि कोई भी अमाउंट जो कि चार्ज किया है इन रिस्पेक्ट ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज दैट विल बी इंक्लूडेड, तो वो वैल्यूएशन में इंक्लूड हो जाएगा सेम सप्लाई की. एक स्टेप और आगे जाके मैं रेफर करता हूं, आप सब लोग जानते हैं कि देयर इज अ प्रोविजंस ऑफ कंपोजिट सप्लाई आल्सो. ये मैं क्यों यहां स्पेसिफिकली आप लोगों से शेयर कर रहा हूं कि जब वैल्यूएशन में इंक्लूड होना है, अगर क्लॉज सी के तहत जहां पर मैं स्पेसिफिकली बात कर रहा हूं, एनी अमाउंट चार्ज फॉर एनीथिंग डन बाय द सप्लायर इन रिस्पेक्ट ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स और सर्विसेज और बोथ, तो यहां पर एक स्पेसिफिकली क्लॉज है एट द टाइम ऑफ और बिफोर डिलीवरी ऑफ द गुड्स, यानी उस टाइम और बाद में. लेकिन कंपोजिट सप्लाई में ऐसा कोई नहीं है. और इंपैक्ट चाहे आप वैल्यूएशन में क्लब हो रहे हो या फिर कंपोजिट सप्लाई के अंदर आ जा रहे हो, दोनों केसेस में इंपैक्ट सेम है, यानी वैल्यू पूरी के ऊपर टैक्स लगने वाला है. सो दिस इज व्हाट अ बैकग्राउंड ऑफ बेसिकली लीगल प्रोविजंस. अभी यहां पर आई वुड से ये डिस्प्यूट स्टार्ट कैसे होता है, अगर उसकी मैं बात करूं आपसे, तो एक सर्कुलर जो कि सर्कुलर नंबर 76 हमारे पास आया था टीसीएस को लेके, पहले बात करते हैं कि टीसीएस में क्या इंक्लूड होगा या नहीं होगा. तो टीसीएस को लेके जो एक सर्कुलर आया था दिसंबर 2012 में, वहां पर स्पेसिफिकली लिखा गया कि टीसीएस इज अ टैक्स, दैट्स व्हाई इट विल बी इंक्लूडेड इन वैल्यूएशन और जीएसटी उसके ऊपर लगेगा.
TCS, I'm talking about income tax TCS. जब इनकम टैक्स के प्रोविजन जाके देखते हैं तो पता चलता है वहां पर जो इनकम टैक्स का TCS जो लगता है वो लगता है कि अमाउंट जो कि पे हो रहा है पूरे के ऊपर, वहां पर सप्लाई वगैरह से मतलब नहीं है, तो पूरे अमाउंट जितना पे हो रहा है उसके ऊपर TCS लगना है. तो बेसिकली एक तरीके का सर्कुलर लूप बन गया. और मोर इंपॉर्टेंटली अगर हम जाके इसकी प्रोविजन की भी देखेंगे तो प्रोविजन में आप सेक्शन 15(2) जब एक बार रेफर करेंगे तो इसमें लिखा गया एनी टैक्सेस ड्यूटीज सेस फी एंड चार्ज लेवीड. सो क्वेश्चन केम कि क्या ये लेवी है. आई वुड से TCS इज, ये उसी टाइम काफी हमारा डिस्कशन भी हुआ था और प्रोबेबली सभी प्लेटफॉर्म्स पे ये बोला भी गया था हम सभी लोगों के द्वारा कि इट्स TCS इज नॉट अ लेवी, इट्स अ कलेक्शन मैकेनिज्म, सो इट कैनॉट बी इंक्लूडेड. So, बाद में इस पर्टिकुलर इशू के ऊपर एक कोरिजेंडम भी आ गया इनका, जहां पर इन्होंने इसको क्लेरिफाई किया नहीं नहीं TCS शामिल नहीं होगा. इट टुक अराउंड 2 to 3 months टाइम कि वो सर्कुलर में कोरिजेंडम आया. बट प्लीज माइंड अगेन आई एम सेइंग कि जो अपने को व्यू लेना चाहिए या इंटरप्रिटेशन लेना चाहिए वो बाय लॉ लेना चाहिए इंस्टेड ऑफ दीज सर्कुलर्स. नाउ कमिंग टू द डिस्प्यूट ऑफ द फ्यूचर, कुछ केसेस में अभी स्टार्ट भी हो चुका है. क्वेश्चन कम्स कि जो हमारे एग्जाम्पल था जिसमें कि 10 लाख रुपीज का कार था, कुछ अमाउंट एज अ लॉजिस्टिक चार्जेस लिया एंड सम अमाउंट इज बीइंग चार्ज फॉर द टेकन मे बी इन द कैपेसिटी एज अ कस्टोडियन फॉर आरटीओ रजिस्ट्रेशन एंड इंश्योरेंस पर्पसेस. सो वेदर दीज विल बी चार्ज और नॉट. सो इफ वी टॉक अबाउट लॉजिस्टिक चार्जेस, सो वेदर इट शुड बी इंक्लूडेड इन इट और नॉट. लॉजिस्टिक को, लॉजिस्टिक का ये डिस्प्यूट GST लॉ में तो अभी मेरे सामने एटलीस्ट केसेस नहीं आए लॉजिस्टिक वाले, लेकिन अभी तक पुराने लॉ में हमारे ऑलरेडी केसेस चल रहे हैं कि ये लॉजिस्टिक चार्जेस के ऊपर GST कैसे लगना है, क्या लगना है, किस तरीके से लगना है. तो अगेन आई विल से कि यहाँ पर फैक्चुअल डिफरेंस हो सकते हैं. कुछ कंपनीज का लिटरेचर या ये कहता है कि जो लॉजिस्टिक चार्जेस ले रहे हैं हम किस लिए ले रहे हैं, कि हम आपको जो पोस्ट डिलीवरी सर्विसेज दे रहे हैं, लाइक जैसा कि आपने उसको रजिस्ट्रेशन इंश्योरेंस कराने में फैसिलिटी दी, मे बी गाड़ी के फीचर्स बताने में फैसिलिटी ली, कुछ एक्स्ट्रा और सर्विसेज जो भी इसके रिलेशन हो सकती है डिलीवरी के बाद में वो दी. बट कुछ जगह पर लिटरेचर ये बोलता है कि जो लॉजिस्टिक चार्जेस हैं वो हम किस लिए ले रहे हैं, बिकॉज द व्हीकल वॉज देयर इन आर गोडाउन, वो वहां से यहां आया, उसके खर्चे, उसकी वॉशिंग वगैरह की, यानी डिलीवरी से पहले की चीजें. सो इफ आई गो इन टू द ओल्ड लॉ, अगर आपने डिलीवरी से पहले की अगर आपने सर्विसेज दी हैं, इन दैट केस देयर वाज नो डाउट इन द अर्लियर लॉज आल्सो कि उसकी वैल्यू वहीं क्लब हो जाएगी. बट अगर पोस्ट डिलीवरी के चार्जेस हैं आपके, ये भी लॉजिस्टिक चार्जेस हैं, देन देयर वाज अ गुड आर्ग्यूमेंट अंडर द अर्लियर लॉज कि आप डिफेंड कर सकते हैं केस. बट इफ वी आई टॉक अबाउट GST, प्लीज माइंड सेक्शन 15 सबसेक्शन 2 रेड विद प्रोविजंस ऑफ कंपोजिट सप्लाई, आई कैन से दीज लॉजिस्टिक चार्जेस शैल ऑलवेज बी कवर्ड अंडर द definition of this particular shall always be covered to be charged on the rate at which the particular vehicle is chargeable. So jo us vehicle ke upar tax rate lagni hai, the same rate would apply on that, even if agar cess lagna hai to cess bhi lagega. This is what my understanding. Abhi question kya hai ki kitne log laga rahe hain, kafi jagah jo mera experience hai maine dekha hai ki ye logistic charges jo le rahe hain uske upar tax lag hi nahi raha, kuch jagah par lag raha hai lekin 18% lag raha hai. Very few places are there जहां पर correct tax, यानी कि जो vehicle का rate है, let it be bike, let it be car, वो उस rates के tax लग पा रहा है. So this is one aspect which one should be careful about it. I'm sure कि मान के चलेगा department इस चीज को किसी भी हालत में छोड़ेगा नहीं. And there is a very weak standing, I would say, अगर इसके against में counter लेना हो तो be careful with it. Now let's come to another aspect, insurance charges and RTO expenses. अच्छा, इसमें एक चीज और मैं जरा आपको बताऊं, जो normally जो accounting का pattern है, एक दो जगह मैंने और क्या देखा, I'm sure जब भी आप लोग GST audit करें, अपने clients का review करें, तो इस चीज को जरूर examine कीजिएगा. Normally what happens कि customer से पैसा लमसम आया, let us say 13 lakh rupees, 14 lakh rupees एक साथ लमसम आ गया, उस लमसम में से जैसे इनवॉइस मैंने जितने का बनाया उतने का मैं डेबिट मारता जाता हूं लेजर में. नॉर्मली दिस इज व्हाट द प्रैक्टिस एंड दिस इज द करेक्ट प्रैक्टिस, नो प्रॉब्लम इन दैट. अब कई जगह पर वहां पर वो अमाउंट बैलेंसिंग फिगर रह गया, यानी हो सकता है इन लॉजिस्टिक का मैंने इनवॉइस ही रेज नहीं किया, तो उस अकाउंट में बैलेंस पेंडिंग रह जाते हैं, उस अकाउंट में बैलेंस पेंडिंग रह जाता है. एंड आई हैव सीन फ्यू बैलेंस शीट्स जिसमें कि वो बैलेंस आज तक पेंडिंग चला आ रहा है,
यानी कि वो क्रेडिट बैलेंस आज तक पेंडिंग चला रहा है, मैंने इनकम ही बुक नहीं की उसकी. सो प्लीज माइंड दिस इज हैजार्डियस, नॉट ओनली फ्रॉम द जीएसटी पॉइंट ऑफ व्यू, फ्रॉम द इनकम टैक्स पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो. सो प्लीज बी केयरफुल विद दिस पर्टिकुलर लॉजिस्टिक चार्जेस और वॉट एवर बैलेंस रिमेनिंग इन द कस्टमर लेजर. सो बी केयरफुल विद इट. कमिंग टू दिस इंश्योरेंस एंड आरटीओ चार्जेस, इंश्योरेंस और आरटीओ चार्जेस मैंने लिए और उस चार्जेस के ऊपर नाउ द डिपार्टमेंट वॉन्ट्स कि इसके ऊपर भी हमें टैक्स दे दिया जाए. Why I am saying so? Because I have received one of the notice here. Maharashtra mein ek notice, show cause notice ek dealer ko isiliye serve hua. I got it for vetting the reply. Ki reply kya tha usko dekhne ke liye. So main ek particular aspect yahan par aap sab logon se, sabhi jitne bhi mere professional friends se, unse share karna chahunga ki us notice mein kya cheez thi. Notice ka jo reply jisne bhi draft kiya tha usme major focus wo kya cheez ke upar rakh rahe the. 15-2 में हम लोग कवर नहीं होते, 15-2 में हम लोग कवर नहीं होते. क्यों नहीं होते? क्योंकि ये इंसिडेंटल एक्सपेंसेस नहीं है. द रीजनिंग गिवन वॉज बिकॉज इट्स नॉट अ इंसिडेंटल एक्सपेंसेस विच गेट्स कवर्ड हियर. ये हमने कस्टोडियन की कैपेसिटी में लिए हैं चार्जेस और उसको जमा कराएंगे. आई वुड से फेयर एनफ, दैट्स अ गुड आर्ग्यूमेंट, नो प्रॉब्लम इन इट. प्लीज कीप दैट आर्ग्यूमेंट, उस आर्ग्यूमेंट को लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है. बट प्लीज बियर इन माइंड जो बाद में लाइन लिखी गई है, एनी अमाउंट चार्ज फॉर एनीथिंग डन बाय द सप्लायर इन रिस्पेक्ट ऑफ दैट सप्लायर, दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड ये एक्ट का पार्ट है, इट्स नॉट दैट इजी कि इसको कोई ओवरलुक कर देगा. फिर साथ में कॉम्पोजिट सप्लाई के प्रोविजन, तो जीएसटी एक स्टेप आगे जा चुका है. तो अगर कोई मेरे से लिटरली ये वाली चीज पूछता है कि ये आरटीओ और सर्विस टैक्स के जो चार्जेस, आरटीओ और इंश्योरेंस के जो चार्जेस है, वेदर दे विल गेट कवर्ड इन द वैल्यू और नॉट. If you are not an auto dealer, if you are not pro dealer, please have a simple and literal reading of this particular clause. Probably you will feel he will get covered. And when composite supply ke provision saath mein padte hain, to definitely covered. Ab ek point kya hai? I'm not saying ki ye cover hoga har jagah. But I'm saying ki ye yahan agar cover ho jata hai, to iska nikalne ka rasta kahan hai? It is given in the law. So whenever, if you receive any kind of these show cause notices or otherwise the query notices, then please respond with a proper reasoning of Rule 33. Rule 33 says ki agar koi aadmi pure agent ki capacity mein work kar raha, then valuation mein ye shamil nahi hoga. So main and the first argument should be in these case type of notices that we are working in the capacity of a pure agent. That's why these figures, insurance and RTO, will not get covered into valuation and no tax should be levied on it. Abhi point kya hai ki pure agent yahan par jis tarike se defined hai, uske main char bullet maine aapke samne rakhe hain. Please ensure ki dealers ye cheeze follow kar rahe hain. Jo mera examination, maine limited examination jitne dealers ka kiya hai, meri understanding ye hai ki documentation part ke upar weakness hai. ज्यादातर डीलर प्रॉपर तरीके से डॉक्यूमेंटेशन नहीं किया. तो प्लीज बी केयरफुल. दो तीन पॉइंट्स हैं. वन, कि एक तो एक्चुअल अमाउंट जो कि आप इनकर कर रहे हो आरटीओ और इंश्योरेंस के लिए एग्जैक्टली सेम अमाउंट इज टू बी चार्ज्ड. इंश्योरेंस कवर जितने का कटा आना पाई से सेम अमाउंट यू हैव टू डेबिट इन दैट लेजर अकाउंट और टेक द अमाउंट फ्रॉम द क्लाइंट इफ इट्स नॉट द कॉमन लेजर अकाउंट. साइमल्टेनियसली प्लीज इश्यू अ सेपरेट इनवॉइस. लॉ स्पेसिफिकली सेज amount separately mentioned in the invoice. So either you mention the amount in the invoice, but for all practical purpose I understand mentioning this amount in the invoice is not feasible or practical for all the dealers due to the reasons that there was a normally in each and every dealership invoice are generated through DMS system, which doesn't allow putting above these information. So you may raise a separate supplementary invoice or a debit note mentioning this specific point that it is, we are working, this amount is being received in the pure agent capacity, but please issue a supplementary invoice or a debit note. Now, one important aspect is you should be authorized by the buyer for these type of expenditure. Please check the order form or a booking form that it has a condition that buyer is authorizing you to expend these expenditures like RTO and insurance
for and on his behalf. Please check whether it is there in the booking form or not. If it is not there, do get it done. Otherwise, you'll get stuck into maybe some procedural issues. You are not satisfying the literal meaning of the pure agent. That's why you should be charged with the full value. So please avoid that. And this should be, one should be careful with it. Now I'm coming on the next important aspect of this particular segment industry, and equally, or I would say more important for the cement industry also. Incentives and discounts. So many types of incentives, so many types of discounts are there. Though auto industry has a multiple type of discounts. Normally cement industry mein to target-based discounts rehte hain ki aap itni lift kar loge, hamare yahan se quantity to itna itna hone wala hai. But ab agar auto industry ki baat karu to isme bahut alag alag tarike ke discount aur incentive, kabhi koi festival aa jata hai, kabhi koi, you know, kitne naamon se, kabhi loyalty bonus aayega, kabhi kuch, kabhi ek aata hai vintage discount type, yani ki aap purani gaadi wagera sale kar rahe ho to loyalty same company ka khareed rahe ho to dusri company se idhar hamare paas shift ho rahe ho to uske liye kuch alag type ka discount ho gaya. So many things are there, but agar main nutshell mein baat karu to ye discounts hai kya? ये नटशेल में मेरे हिसाब से ये जितने भी डिस्काउंट्स हैं, दीज आर नथिंग बट सम काइंड ऑफ इंसेंटिव सो दैट अ पर्सन कैन इंक्रीज हिज सेल्स. दैट्स इट. दिस इज व्हाट, हाउ वी कैन समराइज इन ऑल टाइप ऑफ. नॉमेनक्लेचर में जाने से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, नेचर आइडेंटिफाई करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्या चीज का नेचर किस तरीके का है उस इंसेंटिव या डिस्काउंट का, इंस्टेड ऑफ कि क्या उसका नाम है. अगर कॉमनली मैं बात करूं तो जो डिस्काउंट जिस तरीके से चलते हैं, डीलर टेक ऑफ डिस्काउंट, कितना आपने टेक ऑफ किया, यानी मटेरियल कितना लिया सामने वाले से, मे बी सम सीजनल बोनस, अ पर्टिकुलर सीजन इज देयर इन विच आपने कितना, वही टेक ऑफ वाली बात है, कितना आप माल लिफ्ट कर लेंगे वहां से, कितने बैग्स लिफ्ट कर लेंगे या फिर कितने व्हीकल्स लिफ्ट कर लेंगे, समथिंग समथिंग, वीकली, अर्ली बर्ड, समथिंग समथिंग. दीज टाइप ऑफ डिस्काउंट आर देयर इन सीमेंट इंडस्ट्री एंड ऑटो इंडस्ट्री बोथ. दीज आर ऑल वॉल्यूम बेस्ड. डिपार्टमेंट ऑल्सो रिकॉग्नाइजेस दिस. सो दीज आर ऑल वॉल्यूम बेस्ड डिस्काउंट्स. Now point is, there are non-volume based discounts are also there, and majorly these are there in the auto sector. Cement mein volume based zyada hai, jo auto mein hai dono tarike ke barabar ke hai. To agar non-volume based discount ki baat karu to, which is very well, very one exchange bonus, ki aap exchange bonus gaadi change kar rahe ho, something something loyalty, hamari khud ki gaadi सेम ब्रांड को आप कंटिन्यू कर रहे हो, विंटेज जो मैंने बताया था, कॉर्पोरेट, आप किसी कॉर्पोरेट को बिलोंग करते हो, कंपनी के नाम से बिलिंग हो रही है, समथिंग समथिंग. सो मेनी थिंग्स आर देयर, बट द बेसिक डिफरेंशिएशन जो मैं यहां पर क्रिएट कर रहा हूं, वो सिर्फ एक डिफरेंशिएशन क्रिएट कर रहा हूं. वन, इट इज वॉल्यूम बेस्ड, दैट मींस मैं कितना प्रोक्योरमेंट लेके आ रहा हूं. सेकेंड इज नॉन वॉल्यूम बेस्ड. वन शुड बी मोर केयरफुल विद दिस नॉन वॉल्यूम बेस्ड. वॉल्यूम बेस्ड में तो कोई आई नेवर डाउट कि देयर विल बी एनी प्रॉब्लम. Non-volume based will be a more litigative thing in times to come. जब इन issues को लेके, इन incentive या discounts को लेके problem क्यों आती है और क्या आ रही है, अगर इस चीज को मैं पहले एक बार identify करूं statutory provisions के साथ में, तो there are two provisions जो मैं आपको एक बार quickly refer कर रहा हूं. The second provision to section 16 subsection 2. 16 section क्या है? This is basically telling you the what kind of input tax credits are eligible to you. Then there are certain conditions are there in 16.2 ki ye condition aapko fulfill karni padengi. In 16.2 there is a second proviso which says ki agar aapne apna jo purchase kiya hai, procurement liya hai, uska 180 days ke andar mein payment nahi kiya, in that case aapka credit disallow ho jayega. This is one provision. Second provision is कि अगर आप शेड्यूल 2 रेफर करेंगे, शेड्यूल 2 एंट्री नंबर 5 क्लॉज ई, इट सेज डीम्ड सप्लाई ऑफ सर्विसेज क्या क्या होने वाली हैं. इट सेज इफ यू अग्री टू एनी ऑफ द ऑब्लिगेशन टू रिफ्रेन फ्रॉम एन एक्ट और टू टॉलरेट एन एक्ट और अ सिचुएशन और टू डू एन एक्ट, यानी कुछ भी कर लो आप इसमें, घुमा फिरा के किसी में भी डाल सकते हो जिस तरीके की टर्मिनोलॉजी यूज है यहां पर. तो ये वाली जो चीज है, ये आपका क्या माना जाएगा, सर्विस माना जाएगा. अभी एक एक करके दोनों को लाइटली थोड़ा सा एग्जामिन करते हैं कि ये जब I would say जब GST initially आया था 17-18 में, 17 में and maybe till 18, ये दोनों तरीके के views बहुत आए थे कि जितने भी ये incentive या discount कोई लेके आ रहा है, तो department of, some of the department of used to say कि नहीं, ये जो incentive या discount मिल रहे हैं, इसके ऊपर GST लगना चाहिए. Some department officer used to say कि
नहीं इसके ऊपर आईटीसी रिवर्सल होना चाहिए. क्यों आईटीसी रिवर्सल होना चाहिए? क्योंकि लेट्स से आपने कोई एक लेट्स से एक व्हीकल आपने 8 लाख रुपए का परचेस किया, 8 लाख प्लस जीएसटी का, नाउ यू रिसीव सम काइंड ऑफ डिस्काउंट और इंसेंटिव, देन नाउ यू हैव पेड 7,50,000 रुपीस. सो पूरा का पूरा पेमेंट नहीं किया आपने, कुछ कम किया, तो अकॉर्डिंगली आपको आईटीसी भी कम मिलना चाहिए. सो दिस वॉज वन स्कूल ऑफ थॉट. सेकेंड वॉज आपको टैक्स देना है इसके ऊपर. अभी जो फर्स्ट वाला जो मैंने पॉइंट आपसे रेज किया, फर्स्ट पॉइंट हैज नाउ बीन एवेपोरेटेड, अब गायब हो चुका है वो, अब उस स्कूल ऑफ थॉट के कोई एडवोकेट्स नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट खुद सर्कुलर लेके आ गई दिसंबर लास्ट में, जिसने साफ तौर पे ये कह दिया कि अगर मान के चलिए कोई इंसेंटिव या डिस्काउंट मिला है, तो दैट इंसेंटिव और डिस्काउंट के बाद जितना प्राइस पे किया है, इफ टुगेदर विद टैक्स इट हैज बीन पेड, तो आपको वो क्रेडिट पूरा मिल जाएगा. सो पहले वाले पॉइंट के ऊपर अब डिस्कशन करने का फायदा नहीं है, बट एट टाइम्स इट इज पॉसिबल, क्योंकि अभी भी लेटेस्ट जब कई बार केसेस बात करते हैं, तो कुछ डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स इस चीज को रेफर करते हैं इसी तरीके से कि हाँ भाई ये आपका कम पैसा दिया है, तो बी केयरफुल. अगर आपने कुछ कम पैसा दिया है, किस बात के लिए इंसेंटिव या डिस्काउंट आपको मिला है, यू हैव रिसीव्ड अ वैलिड क्रेडिट नोट, आई एम नॉट एंटरिंग इन टू द फैक्ट कि वो क्रेडिट नोट जीएसटी वाला था या नहीं था, हार्डली मैटर्स, बट आपको क्रेडिट पूरा मिल जाएगा, देयर इज नो डाउट अबाउट इट. नाउ कमिंग टू द सेकंड पॉइंट कि भाई ये जो क्लॉज 5E है शेड्यूल 2 का, ये हमारे ऊपर एप्लीकेबल होता है या नहीं होता. पहले मैं स्टैट्यूटरी पॉइंट इसका एक बताता हूं, शेड्यूल 2 डायरेक्ट रेफर हो ही नहीं सकता, ये हमेशा ध्यान रखिए. शेड्यूल 2 कैन नेवर बी डायरेक्टली रेफर्ड. एक चीज तो बिल्कुल सब लोगों के दिमाग में बैठ जानी चाहिए, अब ये अब तो कम से कम बैठ जानी चाहिए. रीजन बीइंग, नाउ देयर इज अ अमेंडमेंट इन सीजीएसटी लॉ एंड एज रेस्पेक्टिव एसजीएसटी लॉ विद इफेक्ट फ्रॉम 1st जुलाई 2017, यानी रेट्रोस्पेक्टिवली अमेंडमेंट आया था, जिसके हिसाब से शेड्यूल 2 को सिर्फ एक कैटेगराइजेशन शेड्यूल बना दिया गया. दैट मींस फर्स्ट ऑफ ऑल यू नीड टू आइडेंटिफाई वेदर अ पर्टिकुलर एक्टिविटी और अ ट्रांजेक्शन इज अ सप्लाई और नॉट, देन ओनली यू विल गो टू सी कि इज इट फॉलिंग विद दिस सप्लाईज ऑफ गुड्स और सर्विसेज फॉर दिस लिमिटेड पर्पसेस, यू विल गो इनटू शेड्यूल 2, नॉट अदरवाइज. सो ये शेड्यूल 2 में आने से पहले हमको ये आइडेंटिफाई करना जरूरी है कि क्या ये जो सप्लाई जिसकी हम बात कर रहे हैं, ये कोई इंडिपेंडेंट सप्लाई भी है या नहीं है. और सप्लाई होती क्या है, या तो कोई एक्टिविटी होती है, कोई ट्रांजेक्शन होता है. ये एक बेसिक लॉ का फ्रेमवर्क इसके पीछे है. नाउ लेट अस कम टू कि ये डिस्प्यूट और बड़ा कैसे हो गया, कैसे गया. सर्कुलर नंबर 105/2019, ये एक सर्कुलर आया मजेदार. इस सर्कुलर में क्या स्पेसिफिकली बोला गया, फॉर ऑल इंडस्ट्री, नॉट ओनली फॉर अ पर्टिकुलर सेगमेंट, कि अगर आपका मैन्युफैक्चरर या मेन सप्लायर अपने डीलर को या फिर अपने बायर को कुछ इंसेंटिव या कुछ अमाउंट दे रहा है, किस बात के लिए, उसकी सप्लाई को प्रमोट करने के लिए, जिससे कि उसकी मेन सप्लाई बढ़ जाए, इस बात के लिए अगर कोई एडिशनल डिस्काउंट दिया जा रहा है, देन व्हाट विल बी डीम्ड कि इट इज अ वेल, इट विल बी इंक्लूडेड इन द वैल्यूएशन. दैट मींस मैं छोटा सा एग्जांपल वापस लेता हूं. लेट अस से कोई एक 10 लाख रुपए की गाड़ी, नॉर्मली नॉर्मल सेल प्राइस इज 10 लाख रुपए, 10 लाख रुपीज. नाउ देयर इज अ एक्सचेंज बोनस, नाउ देयर इज अ एक्सचेंज बोनस और एनी अदर काइंड ऑफ बोनस इज देयर. दिस इज अ स्कीम ऑफ द ओईएम और अ कंपनी और अ मैन्युफैक्चरर कि अगर आप इस गाड़ी को बेचोगे या इसको व्हीकल को बेचोगे या इतना बैग बेचोगे, समथिंग व्हाटएवर बी थिंग्स आर, तो आपको 50,000 रुपीज का एक एक्सचेंज बोनस मिलेगा. तो प्रिसाइजली होने वाला क्या है, एट टाइम्स इसमें जो डीलर है वो भी कंट्रीब्यूट करते हैं, एट टाइम्स इसमें डीलर नहीं भी कंट्रीब्यूट करते. अज्यूमिंग कि डीलर इसमें कंट्रीब्यूट नहीं कर रहे हैं, पूरा का पूरा ओईएम बेयर कर रहा है, यानी मैन्युफैक्चरर बेयर कर रहा है. तो अभी इसमें क्या हुआ, लेट अस अज्यूम पहले मैंने जो 10 लाख की गाड़ी मैं मार्केट में बेच, आई एम अ डीलर, मैं 10 लाख की गाड़ी बेचता, 9 लाख की मैं OEM से परचेज करके लाया था, तो देयर इज अ स्कीम ऑफ द OEM कि 50,000 रुपीस का आपको एक डिस्काउंट दे देंगे, अगर मान के चलो इफ देयर इज अ कोई एक्सचेंज कार वाली बात है. तो बेसिकली नाउ व्हाट हैपेंड, नाउ डीलर नो कि 50,000 रुपीस मेरे पास वहां से आने वाले हैं, तो उसने क्या किया, 50,000 रुपीस का डिस्काउंट दे दिया, 9,50,000 रुपीस का उसको गाड़ी अल्टीमेटली कंज्यूमर को सेल कर दी. नाउ ही गॉट अ 50,000 रुपीस फ्रॉम द OEM. अब इसको कहने के दो तरीके हैं. क्या हैं? पहला तरीका तो ये है कि डीलर ने 9,50,000 रुपए की गाड़ी बेची प्लस 50,000 रुपए रिसीव कर लिए OEM से, यानी कि उसको तो वही 10 लाख रुपए मिल गए, यानी उसको 10 लाख रुपए मिल गए. इसको दूसरा कहने का तरीका ये है कि डीलर ने
9 lakh रुपए की गाड़ी परचेज की थी एंड ही गॉट अ डिस्काउंट ऑफ 50,000 आउट ऑफ दैट, दैट्स व्हाई हिज अल्टीमेट परचेज प्राइस वाज 8,50,000 रुपीज एंड ही सोल्ड द व्हीकल इन 9,50,000 रुपीज. सो दिस इज देर आर दीज टू वेज टू सेव. जब मैं नॉन वॉल्यूम बेस्ड डिस्काउंट की बात कर रहा था उस पॉइंट के ऊपर आ रहा हूं यहां पर. ये इसी बात को इस दो तरीके से कहा जा सकता है एंड अकाउंटिंग एंट्रीज भी इसी तरीके से की जा सकती है. अभी प्रॉब्लम क्या है कि ये इस जो सर्कुलर ने कहा था, ये सर्कुलर ने कहा था कि वो जो 10 लाख वाली बात है, नहीं, वो पहले वाली बात है, ऑब्वियसली जिसके ऊपर ज्यादा टैक्स बनता है उस तरीके से लेके चलेंगे. बट समहाउ देयर वाज सो मच ह्यू एंड क्राय, सो गवर्नमेंट हैज टू विदड्रॉ दिस पर्टिकुलर सर्कुलर. तो ये सर्कुलर बाद में विदड्रॉ हो गया. अब इस सर्कुलर को के मैंने आपको एस्पेक्ट विदड्रॉ हो गया तो क्या मतलब है? मार्केट में डिपार्टमेंटल ऑफिसर नो दैट इस टाइप का व्यू है बट इट इज नॉट बाइंडिंग बेसिकली. So I'm sure ऐसे केसेस बहुत बनने वाले हैं और आने वाले भी हैं. I'm on majorly I'm on non-volume based discount as of now. So we need to understand. मैं कुछ एक basic philosophy आपको इसकी शेयर करूंगा कि किस तरीके से ये जो मैं बात कर रहा हूँ इसको कैसे समझना चाहिए. First of all, see, please mind, GST has to apply on a particular supply only. We need to identify what is supply. जब तक supply हम identify नहीं कर पाएंगे तब तक जीएसटी की लेवी नहीं आ सकती. ठीक है, तो सप्लाई इज बेसिक इंग्रेडिएंट ऑफ एनी ऑफ द टैक्सेशन. जब एक मैं इसको एक बार ऑटो और सीमेंट वीमेंट को छोड़ के साइड में रख देते हैं और लेट अस मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं. लेट से आपने एक इंश्योरेंस कराया, आपके पास गाड़ी थी, आपने इंश्योरेंस कराया, लास्ट ईयर आपने कोई क्लेम नहीं लिया था, नाउ यू आर एंटाइटल्ड फॉर एनसीबी, नो क्लेम बोनस. Let's say there was an insurance premium of 1 lakh rupees, normal insurance premium of 1 lakh rupees, and you got an NCB of 10,000 rupees. So ultimately, you paid 90,000 rupees for the insurance premium. क्या कोई आदमी इसको ये कह सकता है कि 1 lakh rupees का insurance premium था और 10,000 rupees का तो basically services दिया insured ने कि he has not claimed anything. He agreed to do this thing that he will not claim. That's why he has received a 10,000 extra claim. Please mind, ये मैं अपने मन की बात नहीं कर रहा हूँ. कोई भी example, ये एक example जो कि एक officer ने मेरे से पूछा था, वो मैं share कर रहा हूँ आपसे. He asked, one of the officer asked me this question कि जब ये गाड़ी का जब insurance हो रहा है, तो let's say this is a 90,000 rupees. Normally people are charging tax on 90,000 rupees. In his view, it was supposed to be 1 lakh rupees should be GST should be charged on 1 lakh rupees and 10,000 is a supply by the insured. And that means there are two supplies. One is of 1 lakh, another is of 10,000. So this was the view of one of the officers. So with this example, one can understand and imagine ki kis had tak imagination ja sakti hai logo ki. But I would say, and I responded in this manner, there is only one supply. There is only and only one supply, and supply is of insurance. Supply is of covering risk. This 90,000, 10,000 or 1 lakh rupee, whatever the amount is, this is a value of that supply. So these are two different things. One is identification of the supplier. First of all, one need to identify what is a supplier, and ultimately, whatever the consequences, whatever plus and minus are there of that particular, whatever consideration is there, that is ultimately chargeable to tax, and that is a value of supply basically. एक इसी तरीके का दूसरा example लेते हैं, किसी दूसरी industry का भी आ सकता है. जैसे मान के चलिए मैंने कुछ construction के लिए किसी को contract दिया. Let's say I have given a contract for constructing my house for or my office for 5 crore rupees. And there was a clause in the agreement that if you will not give me this complete structure by the end of maybe this year, then there will be a liquidated damages of 50 lakh rupees. That means you will pay me 50 lakh rupees. अब indirectly इसको दो तरीके से कह सकते हैं. One is 5 crore रुपए मुझे उसे देने हैं, and he is supposed to give me 50 lakh rupees. और we can directly say कि इस जो आप मुझे supply कर रहे हो construction, इसकी price 4 crore 50 lakh हो जाएगी. So ultimately what is that? See, इस चीज को समझने की ऐसे जरूरत है कि जो एक सिंगल कॉन्ट्रैक्ट के अंदर में जो भी एक्टिविटी हो रही है, जो प्रिंसिपल एक्टिविटी जिसके लिए वो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, उसके जितना वैल्यू डिटरमाइन हो रही है, मे बी नॉट एट द टाइम ऑफ रेजिंग द इनवॉइस, मे बी एट अ लेटर डेट,
दैट इज द फाइनल वैल्यू उस कॉन्ट्रैक्ट के हिसाब से जो भी स्टिपुलेशन थी जो भी कंडीशंस थी उन सबको मिला के जो प्राइस डिटरमाइन होती है दैट इज वैल्यू फॉर द पर्पस ऑफ जीएसटी दैट इज अ ट्रांजेक्शन वैल्यू दिस इज वॉट हाउ आई अंडरस्टूड द लॉ. अगर हम एक सेक्शन लॉ में भी रेफर करें जो कि जीएसटी लॉ में तो बहुत स्पेसिफिकली लिख भी दिया गया सेक्शन 15 सबसेक्शन 3 क्लॉज बी में ये चीज लिखी गई है कि अगर कोई टर्म्स ऑफ डिस्काउंट नोन थी पहले से टर्म्स ऑफ डिस्काउंट यानी कि जब आपने सप्लाई किया उससे पहले से नोन थी और वो डिस्काउंट आपने बाद में दिया तो भी आपका वो डिस्काउंट वैल्यू में से कम हो जाएगा. प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस इज अ कोर पॉइंट कि अगर आपने कोई डिस्काउंट बाद में दिया है बट दैट डिस्काउंट वॉज नोन एट द टाइम ऑफ सप्लाई तो वो वैल्यू में से कम हो जाएगा. दैट मीन जो सप्लायर यानी कि जो बेचने वाला है उसकी वैल्यू में से कम हो जाएगा. इफ वी आर टॉकिंग अबाउट सीमेंट कंपनी तो सीमेंट कंपनी ने कोई डिस्काउंट पहले से ऑफर कर रखा था ऐसा होगा तो इतना पैसा इतना डिस्काउंट या इंसेंटिव हम आपको दे देंगे तो वो वैल्यू में से कम हो जाएगा. अगर वो ओईएम है ऑटोमोबाइल का तो उसके लिए भी कम सेम लॉ लगेगा. अगर कोई डीलर है तो उसके लिए भी सेम लॉ लगेगा. लॉ विल नॉट चेंज. तो चाहे वो डिस्ट्रीब्यूटर डीलर है चाहे वो OEM या मैन्युफैक्चरर है तो सबके लिए लॉ सेम है. यानी कि जब आप सेल कर रहे थे उससे पहले आपने डिस्काउंट अनाउंस कर रखा था इंसेंटिव अनाउंस कर रखा था और बाद में वो क्वांटिफाई हुआ देन ऑल्सो इट विल बी रिड्यूस फ्रॉम द वैल्यू. देखिए ये वैल्यूशन का आज का मेरा टॉपिक नहीं है. मेरा टॉपिक है इंसेंटिव. लेकिन मैं वैल्यूशन के ऊपर क्यों फोकस आप लोगों से इतना ज्यादा कर रहा हूं कि ये एक कंक्लूसिव एविडेंस है. प्लीज माइंड माई वर्ड्स. ये एक कंक्लूसिव एविडेंस है कि लॉ खुद ये मानता है कि एक कॉन्ट्रैक्ट था एक कॉन्ट्रैक्ट के बाद में कोई प्राइस रिडक्शन हुआ बाय एनी मींस तो वो जो प्राइस रिडक्शन हो रहा है वो उसी वैल्यू का हो रहा है. दैट मींस देयर वाज ओनली एंड ओनली वन एक्टिविटी. सप्लाई वहां पर एक ही थी. अब कई बार क्वेश्चन जो निकल के आता है वो ये निकल के आता है अगर जीएसटी क्रेडिट नोट में जीएसटी चार्ज नहीं किया तो क्या होने वाला. प्लीज नो माइंड ये क्रेडिट नोट में जीएसटी चार्ज होगा या नहीं होगा ये सेलर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखने का है. तो लॉ में स्पेसिफिक पॉइंट क्या लगा दिया कि अगर आपका डिस्काउंट जो था वो टर्म्स नोन थी पहले से तो आपकी वैल्यू में से कम हो जाएगा. दैट मींस आपको वो क्रेडिट नोट भी जीएसटी वाला देना है. तो दैट मींस ये जो रिसिपिएंट है यानी कि जो डीलर है उसके जीएसटी कम हो जाएगा यानी जीएसटी उसको क्रेडिट कम करना पड़ेगा. कोर आइडिया क्या है सप्लाई एक ही है. अभी देखिए सब ट्रांजेक्शन चेंज करते हैं थोड़ा सा इसमें चेंज क्या करते हैं कि बाय व्हाटसोएवर रीजन वो जीएसटी कम नहीं हो पाया क्रेडिट नोट कैसा आया विदाउट जीएसटी वाला. क्रेडिट नोट कैसा आया विदाउट जीएसटी वाला. बट डज इट मीन कि जस्ट बिकॉज कि क्रेडिट नोट जीएसटी वाला नहीं है यानी कि जो सप्लायर है उसने जीएसटी का वैल्यूएशन कम नहीं किया बेनिफिट नहीं लिया क्या सिर्फ इसकी वजह से नई एक्टिविटी पैदा हो गई क्या इसकी वजह से नया ट्रांजेक्शन आ गया. अगर वो सेम का सेम फ्रेमवर्क है यानी कि कोई डिस्काउंट वगैरह पहले से ही आपको नोन है तो क्योंकि देयर इज अ टाइम लिमिटेशन आल्सो फॉर क्रेडिट नोट. तो मेरा हम्बल ओपिनियन यहां पर ये है कि अगर डिस्काउंट या इंसेंटिव इररिस्पेक्टिव ऑफ टाइम अगर आपको ये पहले से नोन है कॉन्ट्रैक्ट में कवर्ड है देन इट इज ओनली अ सिंगल एक्टिविटी. मैं थोड़ा सा आपको ज्यूरिसप्रूडेंस जो मैं बात कर रहा हूं उसके किस किस तरीके से फेवर में निकल जाता है वो शेयर करता हूं. That's a Southern Motors Limited is a very very I would say landmark judgment of this particular on of this particular point. And see, ये case Supreme Court तक पहुंचा Karnataka से originated था. And it is this is the main lead judgment तो ये Southern Motors था. Otherwise इसमें बाकी के ये Southern Motors was the dealer. इसके अलावा इसमें manufacturer like Samsung and kitchen appliances वो लोग भी इसमें petitioner थे party थे. तो precisely what happened? ये सेल्स टैक्स एरा का केस है जिसमें कि वहां पर लॉ में वैट में स्पेसिफिकली लॉ में लिखा हुआ था कि अगर जो आपको डिस्काउंट कौन सा मिलेगा जो कि आपने फेस ऑफ द इनवॉइस के ऊपर लिखा हुआ है. सुप्रीम कोर्ट गॉन इनटू द डिटेल्स कि जब लॉ में लिखा हुआ है कि सप्लाई डिस्काउंट कौन सा मिलेगा जो कि इनवॉइस के ऊपर लिख दिया है उससे एक एक्सटेंड आगे तक गए कि इवन अगर इनवॉइस में नहीं लिखा है तब भी डिस्काउंट मिल जाएगा क्योंकि कंसीडरेशन क्या है जो एज पर कॉन्ट्रैक्ट सिंगल एक्टिविटी के लिए इवन इफ इट इज डिसाइडेड एट अ लेटर पॉइंट ऑफ टाइम. यानी कि अगर बाद में जाके भी डिस्काउंट आपका डिसाइड हो रहा है वो भी इसमें से रिड्यूस होगा. तो इसके लिए स्पेसिफिकली सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया कि चाहे ये जो डिस्काउंट है ये किसी भी कॉमर्शियल फैक्टर की वजह से हो सकता है इट मे बी लाइक सेल परचेज गुडविल स्किल्स कोई भी डिस्काउंट वगैरह जो बाद में हमको क्वांटिफाई हो पा रहे हैं
किसी की वजह से भी हो रहा है तो वो बाद में भी डिस्काउंट वैल्यू में से कम हो जाएगा. जब वैल्यू में से कम हो जाएगा दैट मींस लॉ ये रिकॉग्नाइज कर रहा है वो सिंगल एक्टिविटी है. जब ये सिंगल एक्टिविटी है तो इट कैनॉट बी ट्रीटेड एज अ सेपरेट एक्टिविटी एंड चार्ज टू जीएसटी. दिस इज वॉट माई कंटेंशन. अब अगर इसी चीज को थोड़ा सा सपोर्ट करना है तो कहां से और हमारे को सपोर्ट मिलते हैं. दैट्स अगेन अ विक्ट्री इलेक्ट्रिकल जजमेंट. दिस इज ऑफ अ कस्टम एरा का जजमेंट है. जीएसटी में देखिए ऐसे ज्यूरिसप्रूडेंस डेवलप होने में बहुत टाइम लगेगा, इसीलिए दूसरे हम बातें कर रहे हैं. विच वन आई शेयर्ड विद ऑफ वैट एरा. सेकेंड इज फ्रॉम द कस्टम्स लॉ. यहां पर भी बेसिकली क्या था कि जो आपका मैन्युफैक्चरिंग जो गुड्स की जो वैल्यू आ रही थी वो मान के चले गुड्स किसी भी वजह से बाद में कोई डिले होने की वजह से ड्यू टू लिक्विडेटेड डैमेजेस क्लॉज इन द एग्रीमेंट इटसेल्फ जब वैल्यू कम हो गई यानी अल्टीमेटली कम दिया तो वहां पर भी कोर्ट ने यही होल्ड किया कि अल्टीमेटली जो रिड्यूस प्राइस है दैट इज द ओनली कॉन्ट्रैक्ट वैल्यू. क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट एक काम करवा रहा है, जो ये रिड्यूस हो रही है प्राइस या बाद में डिस्काउंट या एक्सचेंज हो रहा है या लिक्विडेटेड डैमेज लग रहा है, पेनल्टी लग रही है, कुछ भी चीज हो रहा है, ये उसी एक कॉन्ट्रैक्ट की बात है. तो वो मेन चीज उसमें पर्टिकुलर एसेंस क्या है वो आइडेंटिफाई करने की चीज है. आई वुड से कि इस इन दिनों में पिछले आई वुड से एक डेढ़ महीने में इस चीज के ऊपर पहले सर्विस टैक्स में पहले भी नोटिस आए हुए थे, अब वापस से नोटिसेज की सीरीज आई है इसी पर्टिकुलर आस्पेक्ट के ऊपर ऑटोमोबाइल डीलर्स को खासतौर से. तो कुछ एक जजमेंट जो कि सर्विस टैक्स के रूप में आ भी रखे हैं विच आर ऑफ पैरामाउंट इंपॉर्टेंस, मैं आपकी स्क्रीन पर रख रहा हूँ. वन इज ऑफ पगारिया ऑटो सेंटर. ये बेसिकली इंसेंटिव वगैरह का नहीं था, दिस वॉज इन रिलेशन टू कि भाई रेंटिंग के लिए कोई स्पेस दे दिया क्या उसको टैक्स नेट में ला सकते हैं क्या, तो बिजनेस ऑक्सिलरी सर्विसेज को लेकर था. बट इट इज अ लार्जर बेंच डिसीजन, तो अच्छे पॉइंट्स इसमें डिस्कस हुए थे. तो आई वुड से दिस इज अ रेफरेंस किया जा सकता है. बट इंसेंटिव्स वगैरह के पॉइंट ऑफ व्यू से साईं सर्विस स्टेशन वॉज अ वेरी गुड जजमेंट फ्रॉम अ बॉम्बे ट्रिब्यूनल, जिसमें स्पेसिफिकली ये वाली चीज बोली गई कि जो सेल्स या टारगेट इंसेंटिव है ये ओरिजिनल सप्लाई के रेफरेंस में मिल रहे हैं. यहाँ पर जो कोर्ट ने दैट मीन ट्रिब्यूनल बॉम्बे ट्रिब्यूनल ने स्पेसिफिकली रेफर भी किया जो मारुति उद्योग के जो शेयर किए हुए डिटेल्स थी कि इस तरीके से हम इस तरीके से क्वांटिफाई करते हैं ये करते हैं, तो उनको भी रेफर किया और स्पेसिफिकली एक बात बोली गया कि ये जितने भी डिस्काउंट या इंसेंटिव दिए गए हैं दीज आर इन रेस्पेक्ट ऑफ कार सोल्ड बाय द ओईएम. सो ये स्पेसिफिकली होल्ड किया इसमें ट्रिब्यूनल बॉम्बे में. तो किन जिन लोगों के पास भी सर्विस टैक्स के अगर कोई इन दिनों में नोटिस आ रहे हैं या मे बी आने वाले होंगे आ चुके हैं तो वो लोग इसको स्पेसिफिकली रेफर कर सकते हैं. दो इट वॉज इन एरा ऑफ बीएएस बट डेफिनेटली विल वर्क इन आफ्टर 2012 केसेस ऑल्सो. शरीफ मोटर्स सेम के सेम कॉपी किया उन्होंने साईं सर्विस स्टेशन को. जस्ट फॉर रेफरेंस आई हैव मेंशन इन दिस पर्टिकुलर सीरीज. सो टू कंक्लूड दिस टॉपिक आई कैन से क्योंकि देखिए आप सब लोगों के पास आई थिंक ऑल ऑफ यू विल अग्री विद मी कि 90% जब हमारे पास क्वेरीज आती हैं तो वो क्वेरीज कैसे आती हैं, सीधा क्लाइंट एक चीज पूछता है, क्लाइंट या अकाउंटेंट या जिसका फोन आ रही है, क्रेडिट नोट आया है इसका हमको क्या करना है. सो आई विल एडवाइज वन थिंग, सिर्फ ये सुन के एडवाइस मत कीजिए कि क्रेडिट नोट आया है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू प्लीज आइडेंटिफाई कि क्रेडिट नोट किस बात का आया है. दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. क्रेडिट नोट किस बात का आया है तो अगर दो तरीके से डिवाइड कर सकते हो. क्रेडिट नोट किस चीज का है, जो आपने गुड्स बाय किए थे, जो मेरे पास सीमेंट की डिलीवरी आई थी, जो मेरे पास गाड़ियां आई थी, उनके रेस्पेक्ट में अगर मेरे पास कोई क्रेडिट नोट आया है तो दैट इज इन रिलेशन टू गुड्स. किसी और चीज का है तो वो इन रिलेशन टू एन एक्टिविटी. पहले इन दो पार्ट में डिवाइड कीजिए तब जाके टैक्सेशन पकड़ में आएगा. अब अगर गुड्स के रिलेशन में है और सामने वाले ने जीएसटी रिड्यूस कर रखा है यानी कि उसने जीएसटी भी इंक्लूड कर रखा है क्रेडिट नोट में, तो आपको क्या करना है, आप अपना वैल्यूएशन भी रिड्यूस कर लीजिए और आईटीसी भी रिड्यूस कर लीजिए. दिस इज व्हाट वन पॉइंट. सेकंड, मेरा गुड्स के रेस्पेक्ट में मुझे इंसेंटिव या डिस्काउंट रिसीव हुआ है लेकिन सामने वाले ने जो क्रेडिट नोट दिया है वो कवर नहीं कर रहा है मेरे इसको 15(3) के टर्म्स में, यानी कि उसमें जीएसटी नहीं लगा हुआ है, उन्होंने जीएसटी को कम नहीं कर रखा है, तो इन माय हम्बल ओपिनियन आपको कुछ भी नहीं करना, ना तो कोई टैक्स इंपैक्ट है, ना उसके ऊपर कोई टैक्स देना है, ना ही कोई किसी भी तरीके का आईटीसी का रिडक्शन करना है. सो दिस इज फॉर गुड्स पॉइंट ऑफ व्यू. फॉर एक्टिविटी पॉइंट ऑफ व्यू, नाउ एक्टिविटी में क्या, कई बार कई तरीके की एक्टिविटी होती है जो कि एज एन एजेंट कर रहे हो आप और एज एन P2P प्लेटफॉर्म पे कर रहे हो, यानी कि प्रिंसिपल टू प्रिंसिपल कर रहे हो. एक्टिविटी क्या हो सकती है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर लेट्स से BMW का एक डीलरशिप है, BMW ने जाके नॉर्मली ये लोग एक एक्टिविटी या इवेंट्स वगैरह होस्ट करते रहते हैं जहां पर अपने प्रोस्पेक्टिव बायर्स को बुलाते हैं.
और प्रोस्पेक्टिव बायर्स को लेके वहां पर उनको एक्सपीरियंस कराते हैं अलग अलग तरीके की थ्रिलिंग राइड्स वगैरह का। तो अगर मान के चलिए कोई भी एक्टिविटी या मे बी कोई प्रमोशनल अदरवाइज इवेंट होस्ट कर रहे, तो अगर वो प्योरली होस्टेड बाय ओईएम है इन दैट के और आपका उसमें सिर्फ फैसिलिटेटर का रोल है, तो उस केस में यू मे बी अ प्योर एजेंट। प्लीज रेफर द इंग्रेडिएंट्स ऑफ द प्योर एजेंट व्हिच आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन्ड। इफ यू आर फिटिंग इनटू दैट, इन दैट केस आपके ऊपर कोई टैक्स इंपैक्ट नहीं है, ना तो आपको टैक्स देना है ना ही आईटीसी लेना है, दोनों काम नहीं होंगे। बट इफ यू आर वर्किंग एज अ पीटूपी, यानी आपका भी हो सकता है उसमें कुछ शेयर हो, या फिर या आप होस्ट कर रहे हो, यू आर गेटिंग सम काइंड ऑफ रिइंबर्समेंट और यू आर गेटिंग अ कंसीडरेशन फ्रॉम द ओईएम, इन दैट केस इट विल बी ट्रीटेड एज सप्लाई एंड यू नीड टू चार्ज द टैक्स। सो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू आइडेंटिफाई कि वो क्रेडिट नोट जो रिसीव हुआ है या वो डिस्काउंट इंसेंटिव रिसीव हुआ है वो किस बात का है, एंड अकॉर्डिंगली टेक द कॉल। नॉट एक सिंगल आंसर किसी के लिए सेम नहीं हो सकता। आई थिंक कितना टाइम मेरे पास है, 12:10 मार्च। सर कैन आई हैव 8 to 10 मिनट्स मोर? शर्मा साहब, शर्मा साहब, यादव जी, हेलो हेलो, am I audible? Daksha ji, can I take 8 to 10 minutes more? Yes, sir. Okay. काफी सारे इश्यूज जो अभी तक डिस्कस किए हैं, मैंने दो इश्यूज जो मैंने डिटेल में डिस्कस किए हैं, अपार्ट फ्रॉम दिस क्विक पॉइंटर्स जो कि इश्यूज इंडस्ट्री में इसमें आते हैं, वो मैं फटाफट से एक बार अपना व्यू इनके ऊपर शेयर कर लेता हूँ। वन इज विद रिगार्ड टू प्लेस ऑफ सप्लाई। प्लेस ऑफ सप्लाई अगर गुड्स के लिए हम बात करते हैं तो ऑटोमोबाइल डीलर्स को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम नहीं है। रीजन बीइंग कि ज्यादातर केसेस में जब गुड्स की हम बात कर रहे हैं तो गुड्स की डिलीवरी उनके शोरूम के ऊपर ही होती है, और हमेशा जब वो डिलीवरी देते हैं बायर को तो बाकायदा डॉक्यूमेंट साइन करा के लेते हैं कि आपने यहां मेरे से ये डिलीवरी ले ली, बायर ने वो डिलीवरी ले ली। सो इन ऑल द केसेस डिलीवरी टर्मिनेट्स एट देयर वर्कशॉप इटसेल्फ, सो वहां पर एसजीएसटी सीजीएसटी नॉर्मली लगाते हैं। अभी बात करते हैं सीमेंट डीलर्स वगैरह के, सो देयर इज अ लेटेस्ट एआर आल्सो व्हिच आई वुड से इज इन वेरी मच इन रेयर एआर, जो कि एक स्प्रिट देखते हुए कई बार आती है लॉ की। सो इट इज अमंग देम कि मैंने एक्स वर्क्स अगर कोई चीज बेची है बट जो बायर है वो लेके जा रहा है डिलीवरी, तो इन दैट केस व्हाट गोना हैपन। तो यहां पर पैना सीमेंट इंडस्ट्रीज के केस में एआर ने होल्ड किया कि ये आपका आईजीएसटी लगेगा। नॉर्मली आई डजंट रेफर दिस एआर, बट सिंस दिस वन इज आई वुड से ट्रू इंटरप्रिटेशन ऑफ द लॉ और अच्छे सेंस में बताया, दो जितनी चीजें उसमें कवर की थी उससे बहुत सारे और रीजंस हो सकते थे इसके, बट अल्टीमेटली आउटकम इज गुड वन कि आईजीएसटी लगेगा अगर अल्टीमेटली सप्लाई स्टेट के बाहर हो रही है, चाहे वो मैं ले जा रहा हूं चाहे कोई और आदमी लेके जा रहा है। नाउ एक जो ऑटोमोबाइल डीलर्स का एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन रहता है, दैट इज कि आपने नोटिस किया होगा टेस्ट ड्राइव्स वगैरह, टेस्ट ड्राइव लेने के लिए कई तरीके के प्रमोशन दिए जाते हैं, लाइक आप टेस्ट ड्राइव लोगे तो इस तरीके का गिफ्ट मिलेगा, मे बी डिक्लेयर्ड और मे बी नॉट डिक्लेयर्ड। सो अगर मान के चलो आप टेस्ट ड्राइव लोगे तो आपको ये एक तरीके का फ्री गिफ्ट मिलेगा, तो वो जो गिफ्ट था क्या उस आइटम के ऊपर क्रेडिट लेना है नहीं लेना, दिस इज वन ऑफ द क्वेश्चन। क्यों नहीं लेना के पीछे जो आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि 17(5)(h) इज अ क्लॉज व्हिच स्पेसिफिकली सेज नॉटविथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेन्ड इन section 16 subsection 1 input tax credit shall not be eligible in respect of following, and those following one of the following limb is goods disposed of by way of gift or free sample. Now yahan par kyunki aapne gift diya hai isliye credit nahi milega, this is one of the argument of some of the people. I will humbly disagree with it, and in my opinion the credit will be eligible. Reason being, please mind what is gift. Gift is only a one sided affair, there is no counter obligation to it. तो क्या मैं अगर टेस्ट ड्राइव के लिए नहीं आ रहा हूं तो भी मुझे वो गिफ्ट मिलेगा? माय आंसर इज नो, नॉर्मली डजंट हैपन। आप आओगे टेस्ट ड्राइव लोगे तो ही आपको वो गिफ्ट मिलने वाला है, सो दैट मींस देयर इज एन ऑब्लिगेशन टू डू समथिंग, दैट्स व्हाई इट इज नॉट अ गिफ्ट। एक्चुअली गिफ्ट में कोई ऑब्लिगेशन नहीं हो सकती, सो दैट्स व्हाई आई वुड से कि इसका भी क्रेडिट ले सकते हैं। आईटीसी सप्लायर रिसीव्ड के टाइम पर ही लें, इसको एक बार मैं छोड़ देता हूं क्योंकि एलोबरेटिव चीज है। डेमो कार्स, यस, ऑप्टिमाइज।
सी डेमो कार को लेके बहुत कॉमन इश्यूज जो आते हैं, कई बार कुछ लोग उसका क्रेडिट ले रहे हैं, कुछ नहीं ले रहे हैं. सी स्कीम ऑफ द लॉ इज वेरी क्लियर. स्कीम ऑफ द लॉ सेज कि अगर आप कोई भी चीज आपने जो जीएसटी पे किया है वो जीएसटी आपने गुड्स या सर्विसेज के लिए पे किया एंड दैट गुड्स और सर्विसेज आर बीइंग यूज्ड इन योर बिजनेस देन क्रेडिट इज एलिजिबल. सो अगर मैं 16(1) की बात कर रहा हूं तो बिल्कुल डेमो कार आपके क्रेडिट लिम में बिल्कुल फिट होते हैं. नाउ द क्वेश्चन कम्स कि क्या 17(5A) व्हिच ब्लॉक्स द क्रेडिट वहां ब्लॉक हो जाता है. बट वहां तो सारी जितनी भी मैं कार का डीलर हूं मैं कार बेचने के लिए लेके आ रहा हूं. Even if one vehicle is I have designated one vehicle as a demo car, it doesn't mean कि मैं उसको सेल नहीं करूंगा. It is just like that कि आप अभी एक कंप्यूटर के शोरूम पर जाते हैं, वहां पर 10 कंप्यूटर सामने लगे हुए हैं. अब 10 कंप्यूटर में से आप एक को यूज भी करके देख लेते हैं, ओके जी चलो जी लाइव यूज करके देख लीजिए, क्या उसके ऊपर क्रेडिट नहीं मिलेगा? 100% मिलेगा. तो ऑटोमोबाइल एक ऐसा सेगमेंट है कि कार एक ऐसा प्रोडक्ट है कि अगर मान के चलो किसी आदमी ने यूज किया तो वो खराब होने के उसके चांसेस ज्यादा है, क्योंकि अगर किसी हर गाड़ी को बाहर ले जाके टेस्ट ड्राइव देने लग गया तो चांसेस है उसमें स्क्रैच वगैरह लग जाएगा. सो जस्ट टू उस चीज को अवॉइड करने के लिए अगर मैंने मोड चेंज कर दिया है कि भाई मैं एक ही व्हीकल को अगर आइडेंटिफाई कर देता हूं कि हाँ भाई 3 महीने 4 महीने 6 महीने मैं इसको एज अ डेमो यूज करूंगा फिर इसको बेच दूंगा. सो अल्टीमेटली मेरा जो ऑब्जेक्टिव है उसको भी सेल करने का है. सो इन कीपिंग दिस फैक्ट इन माइंड आई वुड से कि 100% केसेस में ये जो क्रेडिट है डेमो कार के केसेज में मिलेगा, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट कि आपने उसको कैपिटलाइज किया या नहीं किया. ये भी इशू काफी डीलर्स के साथ आया कि हमने इसको कैपिटलाइज कर दिया और नहीं कैपिटलाइज कर दिया. देयर मे बी अ इशू कि उसके रिवर्सल में क्या होने वाला है जब आप उस कार को सेल करेंगे, बट एट द टाइम ऑफ परचेज क्रेडिट विल बी 100% एलिजिबल. अच्छा एक बात और, तो क्रेडिट एलिजिबल है तो क्या क्रेडिट लेना जरूरी है? आई वुड से नो, क्योंकि डेमो कार्स के जो किस तरीके से आप अकाउंटिंग ट्रीटमेंट करते हैं इसके डिफरेंट मॉडल्स हो सकते हैं. प्रिसाइजली इसके 3 तरीके के मॉडल हो सकते हैं. आई वुड से कि आप वैल्यू और फैक्ट्स एंड फिगर को ध्यान में रख के इसका वर्किंग कीजिए, क्योंकि यहाँ पर सब्सटेंशियल सेविंग हो सकती है. जो मैंने एग्जामिन किया है आई वुड से इन 3 मॉडल्स में इफ वी कैटेगराइज कि मॉडरेट एंड इनएफिशिएंट फॉर डीलर एंड एफिशिएंट मोस्ट एफिशिएंट फॉर डीलर, ज्यादातर डीलर मोस्ट इनएफिशिएंट वे में इसकी वर्किंग कर रहे हैं. सो क्रेडिट लेना जरूरी है ये भी मत समझिए, बिना क्रेडिट लिए भी हो सकता है एफिशिएंट वर्किंग आ जाए. मैं एक कॉमन वे आउट बता देता हूं विदाउट रेफरिंग टू द फैक्ट्स कि आप अगर मान के चलिए सेल्फ इनवॉइसिंग नहीं करें, इस इंडस्ट्री में बहुत बड़ा ट्रेंड है कि आप उसको रजिस्टर कराने के लिए डेमो कार को अपने आप को सेल्फ इनवॉइसिंग कर लेते हैं. नो वन कैन सेल टू हिमसेल्फ, ये मैं बहुत टाइम से कहता हुआ आ रहा हूं कंटिन्यूअसली. तो आपको उसकी खुद की सेल्फ इनवॉइसिंग करने की जरूरत नहीं है. उसका कैसे रजिस्ट्रेशन होगा इसकी बात अलग से की जा सकती है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के टाइम पे इनवॉइस की जरूरत पड़ती है. सो आप अगर बेसिक का इनवॉइस लेते हैं और डायरेक्टली सेल करते हैं ट्रीटिंग इट एज अ गुड्स अदर देन कैपिटल गुड्स, तो बेस्ट ऑप्टिमाइजेशन निकल के आता है. आज इतना समय नहीं है कि मैं एक एक मॉडल को ढंग से बताऊं, ये प्रिसाइजली मैंने आपको ये बता दिया, बट इसमें बहुत वैल्यू सेविंग की गुंजाइश पर्टिकुलर इस सेगमेंट में है डेमो कार्स की, किस तरीके से ट्रीटमेंट करते हो. मोल्ड एंड डाइज आर फॉर ओईएम्स, अभी मैं इस बस बॉडी बिल्डिंग इज लाइक नाउ इट इज सेटल्ड लाइक 18% में जाना है, सो नो मोर रेफरेंस टू दैट 28% अनटिल अनलेस आई एम सेलिंग दैट पर्टिकुलर बॉडी एज इट इज. वन थिंग इज इंपॉर्टेंट कि जितने भी हमारे प्रोफेशनल्स फ्रेंड्स हैं, ब्रदर्स हैं, सीएस हैं, एडवोकेट्स हैं, उनको एक चीज मैं जरूर कहूंगा, जितने भी क्लाइंट्स हैं इनके आप नोटिस करेंगे कि इनका खुद का अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होता है हमेशा, एंड देयर इज अ सेपरेट एंड कॉन्करेंट ऑनगोइंग डीएमएस व्हिच इज अ डीलर मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर ऑफ द गिवन बाय द ओईएम. तो उसके ऊपर जो अकाउंटिंग हो रही है या उसके ऊपर जो एंट्रीज कर रहे हैं, उसके ऊपर इन्वेंट्री मेंटेन कर रहे हैं, वो एज मैक्स एज पॉसिबल आपकी रेगुलर अकाउंटिंग से मैच करना चाहिए. सिर्फ एक लाइन यही वाली चीज में बोलूंगा, जो कि आई फील कि नॉर्मली शायद ऐसा नहीं हो पाता. क्या रीजन से आइडेंटिफाई कीजिए और उनको मिटिगेट करने की कोशिश करवाइए कि ये जो डिफरेंस है कम से कम होना चाहिए. अभी 2020 में ही 3 सर्च के केसेस ऐसे आए मेरे पास जिसमें कि जब ये सर्च हुआ तो देर वॉज सिग्निफिकेंट डिफरेंस बिटवीन दीज टू. एंड आई वुड से कि मैंने जो उसका पूरा असेसमेंट जब किया तो मेरा एक्सपीरियंस ये निकला कि अल्टीमेटली आदमी ने कोई टैक्स की चोरी नहीं की, अल्टीमेटली एसएससी ने कोई टैक्स की चोरी नहीं की, बट इट वॉज अ केयरलेस एटीट्यूड कि उस अकाउंटिंग को प्रॉपर तरीके से मैनेज नहीं किया गया. सो जिसकी वजह से बहुत बड़ी बड़ी प्रॉब्लम उनको खड़ी हो गई. सो ये एक चीज थी जो आई वुड से कि ध्यान में रखने की बात है. वन शुड बी केयरफुल विद इट. विद दीज वर्ड आई स्टॉप माई
presentation, and we'll hand over the mic again back to moderator. So Diksha ji, you may please carry on from here. I'll be again here after maybe 45 minutes time to have the questions together with Rahul. Thank you so much, sir. Now I request Sri Rahul Akwani, who is a practicing advocate and certified indirect tax practitioner, having experience of appearing before Honorable Supreme Court, Honorable High Court of Rajasthan, and quasi-judicial appellate authorities and adjudicative authorities. He has experience of imparting training to tax officers and employees of corporates as well. I would like to call Rahul sir for presenting his case. Over to you, sir. Audible? Yes, sir. Diksha, audible? Yes, audible. That's fine. And you can see my screen also, Diksha? Yes, sir. Can you see my screen? Yes. Yeah, so I'm starting with the presentation. Thank you. A very good afternoon to all of you. After having a roller coaster ride by Jatin Bhaiya of various provisions under the law, or I should say, various analysis of different, I should say, industry issues which are going on. So what I'm going to take now, some aspects with respect to mining industry. And then if time permits me, I will be touching upon some points regarding automobile and cement industry also. So let me start with a very important topic under mining, because we have 40 minutes around. So we have to cover a lot of things. So to start with, a very important issue under GST law with respect to whether a tax is required to be paid under reverse charge by a person who is a minor to say ki usko ek right allowed hua hai, usse ek lease right allot kiya hai state government mein, jiske paas right rehta hai with respect to all the natural resources in the country. Agar main thoda sa constitutional background do, to as per constitution, all the natural resources in the country are owned by the state government. I should say owned by the statement, matlab agar aap कि आपकी कोई जमीन है उसके नीचे मान लीजिए कोई मिनरल निकलता है, तो क्या आप कह सकते हैं कि ऊपर की जमीन मेरी है तो नीचे वाला मिनरल भी मेरा? आंसर इज नो. यू हैव ओनली सरफेस राइट्स. द व्हाटसोएवर इज बीनीथ दैट अर्थ इज विद रिस्पेक्ट टू गवर्नमेंट. वो गवर्नमेंट का, वो सरकार का है. तो सरकार ने के पास एक राइट है कि वो किसी को भी उसे निकालने का राइट दे. द पॉइंट इज, मतलब अगर मैं एक सिंपल लेमैन अंडरस्टैंडिंग में बात करूं, तो सरकार का ये कहना होता है कि देखिए साहब, मुझे नहीं पता अंदर कितना सामान है. यस, डेफिनेटली बाय वे ऑफ अ काइंड ऑफ टेक्निकल एनालिसिस ऑफ अ साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग यू कैन ट्राई टू फाइंड आउट कि ये कितना है, बट एग्जैक्ट क्वांटम तो सरकार को भी नहीं पता होता. तो क्या कहते हैं, वो कहते हैं कि वी आर अलाउइंग और परमिटिंग यू और गिविंग अ बेटर टू से वर्ड लाइसेंस जो वो यूज करते हैं, सो दैट यू कैन कम एंड एक्सप्लोर that whatsoever is under the surface, you can take it and you can drill it, mine it out and then take away with you. Point jo nikal ke aata hai wo hai ki is transaction mein jo consideration flow hota hai from miner, from the person who is doing mining to the state government, whether that is a tax, one proposition. Second, whether it is a amount paid towards lease or as a lease rental, that is royalty what they try to find out. And the third is whether this is a purchase of goods by the mining person from the government, because one can say ki government ko to pata hai wahan pe uska saman rakha hua hai aur unhone mujhe bola ki aap nikalo aur kilo ke hisab se aap lete jao, and accordingly the royalty is being paid. Why I am saying these three propositions, because a lot of litigation revolves around these three propositions, and time to time different arguments have been taken by different, I should say, before different courts. तो सबसे पहले अगर मैं चालू करूं, कहानी चालू होती है सर्विस टैक्स से. हुआ क्या, थोड़ा बैकग्राउंड अपन ले लेते हैं इस चीज का, सो दैट वी कैन हैव अ अंडरस्टैंडिंग अंडर द जीएसटी. 2016 में सरकार को ये लगा कि यार नेगेटिव लिस्ट सजाई आ चुकी है, हमारे पास एक बहुत अच्छा तरीका है पैसे कमाने का, लेट अस चार्ज टैक्स ऑन एनी सर्विसेज कैरीड आउट बाय द गवर्नमेंट और गिवन बाय स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट और लोकल अथॉरिटी एक्सेट्रा एक्सेट्रा टू एनी इंडिविजुअल. We are going to charge service tax under reverse charge. So the point is ki sarkar se koi bhi services jo lega, chahe wo auctioning of telecommunication right ho, chahe mining wala transaction ho, to inke upar jo business entity hai jisne wo activity li, that fellow is going to shall pay the taxes as per reverse charge. Ye understanding finally decided. Unhone ek notification issue kiya 2016 ke andar.
And from there, the bone of contention started. A bone of contention, क्यों चालू हुआ? सबसे पहले मैं समझा दूं, जो मिनरल निकलेगा, जिसको माइनिंग राइट मिले, वो जब उसको बेचेगा तो प्री जीएसटी डिजाइन उस पर वैट लगता था, क्योंकि उसके पास जो निकल के आया दैट इज गुड्स, एंड व्हेन ही इज गोइंग टू सेल दैट विल बी चार्जेबल टू वैट. उसका ये कहना था कि मेरी ट्रांजेक्शन पे वैट लग रहा है क्योंकि मैं बेच रहा हूं, तो जो ट्रांजेक्शन मेरी सरकार के संग हो रही है उसे भी आप सर्विस मत मांगो. दैट इज एन एक्टिविटी वेयर द गुड्स आर बीइंग ट्रांसफर्ड इन एनी अदर मैनर, क्योंकि सर्विस की डेफिनेशन में एक एक्सक्लूजन है, मैंने आपके सामने रखा है, एक्सक्लूड्स एन एक्टिविटी दैट मे रिजल्ट इन ट्रांसफर ऑफ टाइटल ऑफ गुड्स और रिमूव प्रॉपर्टी बाय वे ऑफ गिफ्ट और एनी अदर मैनर. अच्छा, मैं ये जो जजमेंट आपसे या जो पॉइंट डिस्कस कर रहा हूँ, they are of Rajasthan by Honorable Jodhpur High Court, even though that petition has been decided against to the respective petitioner, and when it was further challenged in form of an SLP before Honorable Supreme Court, the stay has been granted on this particular judgment of Honorable Jodhpur High Court. But still, the arguments are very relevant for us to understand. So I am taking that. उनका ये कहना, petitioner का ये कहना था कि हमने ये goods सरकार से खरीदे हैं और आगे हमने goods बेचे हैं. तो इस पे जो सर्विस टैक्स डिमांड है, दैट इज इनकरेक्ट. दैट वाज द फर्स्ट कंटेंशन व्हाट दे आर ट्राइंग टू पुट. द सेकंड कंटेंशन व्हाट दे आर ट्राइंग टू पुट इज दिस इज अ स्टैट्यूटरी एक्ट एंड नॉट अ सर्विस बाय द गवर्नमेंट. सो अकॉर्डिंगली ऑन अ स्टैट्यूटरी एक्टिविटी व्हिच इज बीइंग कैरीड आउट, इट शुड नॉट बी कंसीडर्ड एज सर्विस फॉर अ कंसिडरेशन बाय द कोर्ट, सॉरी बाय द गवर्नमेंट टू द पर्सन हु हैज हु इज गेटिंग द माइनिंग राइट. अच्छा, कोर्ट ने क्या फाइंडिंग दी? ऑनरेबल जोधपुर हाई कोर्ट ने, उन्होंने कहा द पॉइंट इज वेरी क्लियर, दिस इज नॉट अ सेल सिंपलिसिटर ऑफ गुड्स. व्हाई? बिकॉज द गुड्स आर नॉट आइडेंटिफाइड. सेकंड, दे आर सेइंग दैट इज एन असाइनमेंट ऑफ राइट टू यूज एनी नेचुरल रिसोर्सेज दैट इज मिनरल, एंड दिस इज हाउ द लैंग्वेज इज रिटन अंडर द लॉ. सो बेसिकली इन आवर व्यू इट विल फॉल अंडर द डेफिनेशन ऑफ टर्म सर्विस. सेकंड, फॉर द रॉयल्टी दे हेल्ड दैट दिस इज अ कंसिडरेशन विच इज फॉलिंग विच इज रिक्वायर्ड टू बी पेड by the person who is carrying out mining for the service activity. So the twin condition of activity and consideration are being satisfied in this transition. So no more further discussion and this is required to be paid. जैसे ये judgment आया, एक बड़ी problem खड़ी हो जाती है in terms of costing to a person who is doing mining activity under service tax regime. दिक्कत ये आती है कि output पे लगने वाला है VAT, पीछे से देना पड़ेगा service tax और rate 15%. It's going to create a lot of difference because there will not be set off. क्योंकि service tax का set off VAT के against नहीं मिल सकता था. Now this was the background which I am telling you about the service tax regime. This judgment later on went to the Honorable Supreme Court and then it has been again tagged with a larger issue which was pending. I'm not going in detail of that. That was with respect to India Cements and other. The bone of contention, what is there? That royalty. In some other perspective, by Honorable Madras High Court, it was decided that it is in the nature of tax. So they said that this is also in the nature of tax, and accordingly, stay was granted. And this matter of Jodhpur High Court has been tagged with that matter. So that is pending there for discussion and decision. Let's leave it apart. कि एक वो argument available है. अच्छा, GST में जब similar activity को tax किया गया तो Honorable Jodhpur High Court ने उस पर stay रखा है on account of the reason that there is a Supreme Court stay on again the similar nature of activity on the ground it is more in the nature of what? A tax. That royalty is in the nature of tax. So again tax on tax cannot be levied. So accordingly in the GST also there is a stay which has been granted by Jodhpur High Court. But now it is very important for us to understand कि क्या इस risk को जीएसटी के अंदर कंटिन्यू करना चाहिए नहीं करना चाहिए, क्योंकि दिक्कत इतनी सी है कि कल को अगर ये लायबिलिटी या सुप्रीम कोर्ट ने अदरवाइज डिसाइड किया, देन वी हैव टैक्स इंटरेस्ट एंड पेनल्टी कमिंग अप ऑन द असेसेस. नाउ वन पॉइंट टू अंडरस्टैंड, जो दिक्कत थी वैट में वो ये थी कि अपन को इसका इनपुट नहीं मिलता था. नाउ आई टेल यू, कई बार आप लोगों को, आई एम नॉट टेलिंग पर्टिकुलर इन दिस रिस्पेक्ट, आई एम टेलिंग यू जनरली, जब भी आपको कोई लिटिगेशन का कॉल लेना हो देन बी वेरी क्लियर विद दैट whether that litigation is going to be risky in future. The answer is litigation is always risky, but if there is an alternative route available, why not to opt that and then try to make the litigation a business. Jaise agar main GST ki baat karu, GST mein yahi amount agar pay hota hai to kyunki goods or services dono pe same levy hai, so a person why not pay taxes
take an input tax credit and then discharge his output liability again by using the same tax which he has paid on royalty as a GST. So that is the proposition which many people welcome post GST, and they said that let's not go into fight out and do something a battle jahan pe agar hare to bahut bada amount dene ko padega with interest. To jab humko input tax credit mil raha hai to hum kyun is kahani ko input tax credit tarike se solve out karenge nahi karenge. But mind it, wo sirf utni si problem nahi thi kyunki isme dikkat kya aayi, jaise jaise GST evolve hua ek naya issue chalu ho gaya ki jo tax हम पे करने वाले हैं अंडर रिवर्स चार्ज ऑन रॉयल्टी अमाउंट, उसको किस टैक्स रेट से डिस्चार्ज करें. अच्छा, ये लिटिगेशन क्यों आया, एक बार मैंने आप लोगों के सामने एक टेबल रखी है. लेट्स अंडरस्टैंड टू एंट्रीज वेयर इन द क्लासिफिकेशन डिस्प्यूट अरोज बिकॉज ऑफ द लूज वर्डिंग ऑफ द लॉ. ये मैंने आपके सामने रेट नोटिफिकेशन 11/2017 के प्री और पोस्ट अमेंडमेंट दो पार्ट रखे. On my left hand side is the prior to 31st December 2018 and my right hand side is post 31st December 2018. Aap dono entries mein agar highlight kare ya samajhne ki koshish kare to aapko jo apparent difference dikhega wo kya hai, that earlier under 99327 was the tariff heading, they say that leasing or rental services with or without operator, so that is basically a residual entry other than 1 to 7 above same rate of central tax as applicable on supply of like goods involving transfer of title in goods. So they say that ki tax rate leasing services pe wahi lagegi jo ki un goods ke upar lag rahi hai jo aapne lease out kara hai. That was one entry, even though that was a residual entry, but effectively there are not one or two, in fact there are three advanced ruling which conclude ki royalty ka jo payment hoga उसके लिए एप्रोप्रिएट एंट्री 8 है और रॉयल्टी पे 18% व्हिच इज अ जनरल रेट फॉर द सर्विसेज विल नॉट बी एप्लीकेबल, इट विल बी द सेम रेट फॉर व्हिच द माइनिंग हैज बीन अलाउड, और बेटर टू से कि जो गुड्स माइनिंग करके निकल रहे हैं उन पे जो टैक्स रेट होगा वही टैक्स रेट उस रॉयल्टी या लीजिंग वाली सर्विसेज पे पेएबल होगा. एंड देयर वर एट लीस्ट थ्री रूलिंग्स, एडवांस रूलिंग जो नॉर्मली हमें पता है कि एसएससी के अगेंस्ट में आती है, बट एक नहीं तीन ऐसी एडवांस रूलिंग जो एसएससी के फेवर में आई और उन्होंने हेल्ड किया आपको 18 देने की जरूरत नहीं है. अगर आपका मिनरल 5% 4% 12% जिस भी कैटेगरी में आता है यू गो इन दैट एंड पे द टैक्सेस, दैट वाज डिसाइडेड. हाउएवर अगेन दिस एजेंडा वाज डिस्कस्ड इन जीएसटी काउंसिल मीटिंग सेइंग दैट देयर इज अ लिटिल बिट कंफ्यूजन इन दिस एंट्रीज, सो दे कार्वड आउट फ्रॉम 31st December 2018 टू आई शुड से दिस सेपरेटेड the residual entry into two parts. One is entry 7A, which says leasing or renting of goods, the same rate of central tax as applicable on supply of like goods involving transfer of title and goods. And then we have an entry number 8, leasing or rental services with or without operator other than 1 to 7A above. ये जैसे ही classification अलग-अलग आया, ये पूरी industry के लिए एक बहुत ही बड़ा झटका था. Point इतना सा है, मोस्ट ऑफ द रॉ मिनरल्स के ऊपर टैक्स रेट 5% ब्रैकेट में आती है, चाहे मार्बल्स हो, चाहे मैं सोपस्टोन की बात करूं, चाहे मैं अदर स्टोन्स जो राजस्थान में कैल्शियम निकल लाइन निकलता है उनकी बात करूं. सो ऑन दैट ऑल द आउटवर्ड टैक्स रेट ऑन द गुड्स व्हेन सोल्ड सिंपलिसिटर इट इज 5%. इंडस्ट्री को झटका इसलिए लगा क्योंकि अगर वो रॉयल्टी विच इज अ सब्सटेंशियल कॉस्ट इन्वॉल्व इन कैरिंग आउट और their product, or I should say making their product saleable, the substantial cost is royalty, उस पे 18% देते हैं और उनके outward पे 5% है, तो huge accumulation इकट्ठा होता था. अच्छा, accumulation इकट्ठा होता, अगर उसका easy refund provision होता तो भी एक mining, जो mining करने वाला person है वो इस risk को लेने की सोचता, but बहुत सारा litigation इसी पॉइंट पे आ गया कि आप क्योंकि एक इनपुट सर्विसेज है और इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर इनपुट सर्विसेज की वजह से बन रहा है तो आपको इसका रिफंड अलाउड नहीं होगा. दैट वाज आल्सो व्यू व्हिच इज कमिंग अप. हाउएवर एज वी ऑल नो रिसेंटली टू दोस हु आर नॉट आई शुड से हैव बीन अपडेटेड विद दैट जजमेंट, ऑनरेबल गुजरात हाई कोर्ट हैज कंफर्मड अ व्यू व्हिच वी वर आल्सो एजिटेटिंग बिफोर ऑनरेबल राजस्थान हाई कोर्ट, इवन दो द गुजरात हैज गिवन द जजमेंट अर्लियर,
that under section 54, subsection 3, which talks about eligibility criteria for granting of refund in case of inverted duty structure, you cannot restrict the refund read with rule 89.5 only with respect to goods. You have to allow a refund also of input services. मैं और थोड़ा सिंपल वे से समझाने की कोशिश करता हूँ. जो पहले प्रोविजन था वहां पे रिफंड अगर इन्वर्टेड ड्यूटी स्ट्रक्चर आपका फॉल हो रहा हो तो सिर्फ और सिर्फ जो एक्यूमुलेशन ऑन अकाउंट ऑफ गुड्स होता था सरकार ने रूल बना के सिर्फ उसी का रिफंड अलाउ कर रखा था. ऑनरेबल गुजरात हाईकोर्ट ने उस रूल को अल्ट्रा वायरस टू दी एक्ट डिक्लेयर किया और बोला कि किस आपका इनपुट की वजह से हो या इनपुट सर्विसेस हो दोनों का ही आपको रिफंड परमिट होगा. ये रूलिंग तो गुजरात ने किसी और पर्सपेक्टिव में दी बट इन माय व्यू दिस इज वेरी हेल्पफुल फॉर द पर्संस हु आर कैरिंग आउट माइनिंग एक्टिविटी क्योंकि उस रूलिंग को आप यहाँ पे भी लगा सकते हैं. और अगर ये लिटिगेशन डिस्प्यूट 31 दिसंबर 2018 के बाद इवन दो देयर सर्टेन पर्सन वो आज भी व्यू लेते हैं कि एंट्री नंबर 8 में जाना चाहिए बट आई फाइंड इट वेरी लिटिगेटिंग. तो एक सिंपल तरीका अवेलेबल ये है आप अपने आप को एंट्री नंबर 8 में क्लासीफाई करिए टैक्स पे करिए इनपुट टैक्स क्रेडिट लीजिए और इन्वर्टेड ड्यूटी की वजह से जो भी आपके पास एक्यूमुलेशन होता है उसके रिफंड के लिए अप्लाई करिए. नाउ दिस इज अ आई शुड से नॉट एन अग्रेसिव व्यू टू बी टेकन. हाउएवर इफ अ पर्सन वांटेड टू लिटिगेट अपॉन लीजिंग और रेंटिंग ऑफ गुड्स के अंदर रॉयल्टी फॉल करेगा देन दैट वाटर्स हैज टू बी टेस्टेड ऑन इट. इन माय व्यू इट इज नॉट अ वेरी वेरी गुड केस बट यस अगेन 50% चांसेस दैट इट कैन फॉल इन द फेवर ऑफ द एसएससी बिकॉज what they are trying to say time and again or I should say what a view the people are trying to frame upon it or my professional brothers are making a view that leasing or renting of goods is something which is effectively happening in a royalty transaction that the government is saying that you are being leased natural resources and then you can extract them and accordingly take an advantage of it. In my view it's not a very strong argument to be taken but still these kinds of views which you can find up among professionals, but I'm not supporting to that. Now coming up, certain advanced ruling I have mentioned here, and I just wanted to highlight one particular ruling of Honorable Advanced Ruling Rajasthan, and then it also went into AAAR again, where they have decided that with respect to royalty, we are very clear that tax rate will be 18% and we will not permit it. So right now, with respect to Rajasthan, we have a AAAR also confirming that a higher rate of 18% shall be chargeable with respect to royalty. We are not going to go with the rate of the mineral which is being extracted. So that is how the position as of now. And moving further, I'm coming upon the next issue. DNF and NMT charges, whether supply, whether RCM applicable. So let me just take up this point. Before that, I will wanted to explain what is the nature of this DMF and NMT. Again, all those who are consulting to the mining industry must be very aware of this point. क्या होता है कि एक अमाउंट तो रॉयल्टी का पे करना पड़ता है लेकिन साथ ही साथ जब किसी भी एसएससी को ये लीज अलाउ होती है उसको ये कहा जाता है कि आपको दो और चार्जेस पे करने पड़ेंगे. दिस इज कॉल्ड एज डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंड एंड एनएमटी. आई एम फॉरगेटिंग द फुल फॉर्म बट अगेन इट इज अमाउंट विच इज बोथ ऑफ दीज अमाउंट आर पेबल टू अ ट्रस्ट थ्रू डिफरेंट ट्रस्ट. और रीजन क्या होता है इसको पे करने का कि माइनिंग की वजह से जो वहां पे लोग काम कर रहे होते हैं उनकी हेल्थ को इंपैक्ट होता है साथ ही साथ एनवायरनमेंट का भी डिप्लीशन होता है माइनिंग एक्टिविटी की वजह से बिकॉज यू आर एक्सट्रैक्टिंग समथिंग फ्रॉम द नेचुरल रिसोर्सेज. तो जो भी ये कमर्शियल एक्टिविटी कर रहा है उसको ये बोला गया है कि प्लीज यू हैव टू कॉन्ट्रीब्यूट इन बोथ ऑफ दीज फंड्स विच आर अगेन मैनेज्ड बाय इंडिपेंडेंट ट्रस्ट. और ये एक तरीके से मैं बोलूंगा वो अमाउंट है जो इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि ये दोनों एंटिटीज रिस्पेक्टिव अपनी अपनी एरियाज के अंदर जो भी एनवायरनमेंट को नुकसान हो रहा है उसको टेक केयर करने के लिए उस फंड को यूटिलाइज करेंगे. सो दैट इज अ कॉन्ट्रीब्यूशन विच इज बीइंग मेड बट अगेन ऑफ नेचर विच इज कंपल्सरी. आपको रॉयल्टी के बदले में तो एक आदमी ये कह सकता है कि हाँ मुझे डायरेक्टली क्या मिल रहा है लीजिंग राइट मिल रहा है लेकिन डीएमएफ एंड एनएमटी में मैं एक टर्म यूज करूंगा क्विड प्रो क्यो वो एब्सेंट है कि डायरेक्टली आपको कोई भी बेनिफिट नहीं मिलेगा बट स्टिल यू हैव टू आउटगो दीस अमाउंट्स इफ यू वांटेड टू डू माइनिंग एक्टिविटी इन अ पर्टिकुलर स्टेट और यू वांटेड टू कैरी आउट योर माइनिंग लाइसेंस. क्वेश्चन ये आया कि जो डीएमएफ एंड एनएमडी चार्जेस हैं इसके ऊपर टैक्सेबिलिटी
18% की आएगी कि नहीं आएगी, क्योंकि रॉयल्टी के अमाउंट पे तो वो अग्री कर रहे थे, क्योंकि ये दोनों अमाउंट भी सिग्निफिकेंट होता है, अराउंड 20-30% ऑफ द रॉयल्टी अमाउंट यू हैव टू पे डीमैट एंड एनएमटी एज एन एडिशनल अमाउंट. तो जितने भी एसएससी थे उनका कहना था कि ठीक है साहब रॉयल्टी वाले के लिए तो चलो आपकी बात मान भी लेते हैं, लेकिन क्या डीएमएफ एंड एनएमटी को भी इंक्लूड करना पड़ेगा रॉयल्टी अमाउंट के अंदर एंड देन आई हैव टू कैलकुलेट दिस 18% अमाउंट? That was an interpretation or a question which was again a lot number of times was inquired by the industry. Now here, I will give you some, I should say, point of discussion and then also how I would like to have a reading of the provision. So as I said, there are views where they are saying, so this is an again a statutory levy which is being paid, and very particularly here why it is a statutory levy, because we are not getting anything. There's an absence of quid pro quo. So when that is there, so why you are effectively requiring me to pay these taxes? Why I am required to pay any reverse charge tax on it? However, there is one particular provision which we have to read and understand. So I have highlighted before all of you. The value of supply shall include any taxes, duties, cess, fees and charge levied any law for the time being in force other than this act, etc., etc., if charged separately by the supplier. But the point is here, the supplier is government. DNMF and NMT, whether they are forming again the part of the government or not, that is one point which is coming up, because the last part say if charged separately by the supplier. Abhi Jatin bhai ne jab ek point discuss kar rahe the, to humne TCS wale mein bhi isi provision ki thodi si reading kari thi ki kya TCS is in the nature of tax. We held that this is not the nature of tax, that is only manner of collection of taxes. Ab DMN and NMT ki agar main baat karu, definitely agar main inko fall karana chahu, to they will be more be falling under the category of cess. And what is the nature of cess? Cess is basically an amount taken for a specific purpose, and again that is a compulsory, I should say, extraction from a person with a particular purpose. So agar apan baat kare DMFT and NMT ki, ये बहुत कैटेगरिकली मेरे हिसाब से सेस की कैटेगरी में फॉल करेगा. बट वेदर इफ चार्ज सेपरेटली बाय द सप्लायर इज फुलफिलिंग और नॉट, दैट इज अ पॉइंट एंड बोन ऑफ कंटेंशन एवरीवेयर. क्योंकि क्या हम ये माने कि रॉयल्टी का जो बिलिंग हमें सरकार कर रही है डीएमएफ एंड एनएमटी, उसी सरकार के द्वारा करी हुई एक एडिशनल बिलिंग है? अगर हाँ, तो उस पर 18% की टैक्स लाइबिलिटी आएगी. और अगर हम ये माने कि नहीं, सरकार के संग तो हमारी सिर्फ और सिर्फ एक ही अंडरस्टैंडिंग थी रॉयल्टी वाली और उस पे 18% देना है, we can't say that DMF and NMT is also being additionally charged by the supplier. That is, I should say, place where we can stand and have an argument that even we have 15(2)(a) written as a law, but because it is not charged separately by the same supplier, we can have an argument to be carved out. But I tell you, the position as of now is what? That not at least one, there are at least two to three advanced ruling which they have very categorically held that DNMF of NMT are charges in addition to royalty, and when a person who is carrying out a mining activity and have to pay tax under reverse charge, they have to include it. So again, for the mining industry, this has become a very risky proposition that how to settle it out. However, again, when I am saying that there is a way out available that you can pay and take an input tax credit and subject to accumulation of credit, one can look into going into a more practical oriented view instead of just litigating on the point. Now, let me move to the third point. Again, a very interesting and very particular issue with respect to Rajasthan only. Hota kya hai? Rajasthan sarkar ne ek policy bana rakhi. Maine aap logon ke samne ek chart rakha hai. Main isi ko explain karta hu. राजस्थान सरकार में यूनिक है ये, क्योंकि बाकी स्टेट में कॉमनली आपको ये एक्टिविटी नहीं मिलेगी. एक पर्सन जिसको माइनिंग का राइट अलॉट किए स्टेट गवर्नमेंट ने, एंड वी हैव डिस्कस्ड इन डिटेल, वहां पे ट्रांजेक्शन बन रही है कि रॉयल्टी जो है दैट इज अ अमाउंट व्हिच इज बीइंग पेबल ऑन गिविंग परमिशन फॉर राइट टू यूज ऑफ मिनरल रिसोर्सेज. तो स्टेट गवर्नमेंट एक सर्विस दे रहा है एक माइनर को, रिवर्स चार्ज के अंदर उसका टैक्स पे करना है. एक और एक्टिविटी जो स्टेट गवर्नमेंट ने I should say क्रिएट करी, वो इस तरीके से क्रिएट करी कि स्टेट गवर्नमेंट ने कहा कि यार बड़ा मुश्किल है कि हम नाके पे खड़े होके हमारे लोग माइन जब भी वो माइनिंग करके सामान बाहर निकाले तो हम उस पर रॉयल्टी कलेक्ट कर सके. ये बड़ा कंबरसम काम है, हमें लगता है टैक्स इसमें बहुत ज्यादा चोरी या हमें बहुत ज्यादा चीजों का ध्यान रखना पड़ता है, बिकॉज
क्योंकि इस पे हायर रेट ऑफ रॉयल्टी है, तो कोई भी जो माइनिंग करने वाला है वो कोशिश क्या करता है, टेक इट फ्रॉम अदर रूट्स या फिर इलीगली निकाल ले, और वो डिपार्टमेंट को कभी भी डिस्क्लोज नहीं करेगा। यार ये बड़ा मुश्किल काम है कि हम उसके ऊपर वॉच रख पाए। सो लेट अस डू ए थिंग, लेट्स अपॉइंट एन ERCC। सो हु इज ए ERCC? ही इज एक्सेस रॉयल्टी कलेक्शन कॉन्ट्रैक्टर, ये इसका नाम होता है। अब वहां पे स्टेट गवर्नमेंट एक अग्रीमेंट एंटर करती है और एक फिक्स अमाउंट के लिए एंटर करती है। वो कहते हैं कि साहब आप एस्टिमेट कर लीजिए, हम बिडिंग करा लेते हैं, से एक पर्टिकुलर माइन से 200 करोड़ रुपए आप हमको दे दीजिए एक साल के अंदर। अब जो भी आदमी यहां से निकलेगा हम एक फिक्स रेट डिसाइड कर देते हैं, उससे अमाउंट आप कलेक्ट कर लेना, आप हमको 200 करोड़ दे दो और हमारा रिस्क आपके पास चला गया। ठीक है, पॉइंट इतना सा निकल के आ रहा है, ये जो अंडरस्टैंडिंग डिसाइड हुई स्टेट गवर्नमेंट के बीच में और एक्सेस रॉयल्टी कलेक्शन कॉन्ट्रैक्टर के बीच में, क्या ये ट्रांजेक्शन भी रिवर्स चार्ज पे लायबल टू टैक्स है? क्यों? क्योंकि ERCC एक पेमेंट करेगा 200 करोड़ का स्टेट गवर्नमेंट को। ठीक है, वो पेमेंट कर देगा। सवाल आया कि वहां पे भी सर्विस स्टेट गवर्नमेंट ने दी है तो इस पे भी रिवर्स चार्ज लगना चाहिए। अच्छा ठीक है सब, 18% रिवर्स चार्ज भी लगा दो इसके ऊपर। लेकिन पॉइंट ये निकल के आया, जब ERCC माइनर से जब वो सामान निकाल रहा है रॉयल्टी कलेक्ट करता है, तो क्या उस रॉयल्टी अमाउंट के ऊपर अब वो GST कलेक्ट करे? क्योंकि उसका ये कहना है कि मैं जब माइनिंग करने वाले पर्सन से रॉयल्टी कलेक्ट कर रहा हूँ, तो दिस इज नॉट अ सर्विसेज दैट जो माइनिंग करने वाला है वो गवर्नमेंट से प्रोवाइड कर रहा है, वो तो मेरे से प्रोवाइड कर रहा है, तो वो मुझे 18% दे और मैं उस 18% को सेट ऑफ कर लूंगा जो रिवर्स चार्ज में मैंने स्टेट गवर्नमेंट को दिया। बट माइंडेड, इसके ऊपर इतना लिटिगेशन हुआ क्योंकि माइनिंग वाले पर्सन ने स्टेट गवर्नमेंट से पूछा कि साहब मेरा कॉन्ट्रैक्ट तो आपके संग है, आपने ERCC के संग कोई अंडरस्टैंडिंग करी है? आई एम नॉट बदर्ड अबाउट इट, मुझे इससे कोई मतलब नहीं है। आई विल गो सिंपली विद द पॉइंट दैट द स्टेट गवर्नमेंट इज वो माइनिंग करने वाले पर्सन ने गवर्नमेंट से ले ली, ERCC से ली। माइनिंग करने वाले पर्सन ने कहा नहीं मैं इस व्यू पे अग्री नहीं होता हूँ, ERCC अटक के रह गए कि नहीं मैं तो 18% आपसे वसूलूंगा। एंड दिस टसल सॉर्टेड आउट बाय वे ऑफ दिस नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन में क्या किया इन्होंने, इन्होंने ERCC को जो सर्विसेस मिल रही थी फ्रॉम स्टेट गवर्नमेंट उसको एग्जेम्प्ट कर दिया, बट बड़ी इंटरेस्टिंग कंडीशन के संग उसको एग्जेम्प्ट किया है, वो आपके पास मैंने राइट हैंड कॉलम में रखी है। उन्होंने ERCC के ऊपर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी कि देखो वो वाला टैक्स जो रॉयल्टी पे लगना है वो तो माइनिंग करने वाला पर्सन ही सरकार को जमा कराएगा, आपकी सर्विसेज जो आप गवर्नमेंट से रिसीव कर रहे हो हम उसको एग्जेम्प्ट कर देते हैं, बट सब्जेक्ट टू अ पॉइंट कि आप ये प्रूफ लेके आओगे कि जितना भी रॉयल्टी आपने कलेक्ट किया फ्रॉम अ पर्सन हु इज कैरिंग आउट माइनिंग, उस पर उस माइनिंग करने वाले पर्सन ने 18% सरकार को जमा करा। ERCC बोलता है कि मैं कहां से प्रूफ लाऊंगा? द पॉइंट इज द पर्सन हु इज कैरिंग आउट माइनिंग एक्टिविटी इफ ही हैज पेड टू द गवर्नमेंट इज ही स्टैट्यूटरी बाउंड टू गिव हिम दैट ऑल दोस प्रूफ्स? आंसर इज नो। अब जब उसके पास कंडीशन ऐसी आ गई एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन में जिसका कंट्रोल ही नहीं है, तो ERCC के लिए बड़ी प्रॉब्लम के संग ये ट्रांजेक्शन आया। एंड आई टेल यू, अब धीरे धीरे इसी को लिटिगेशन के तौर पर आगे बढ़ाया जा रहा है। एक व्यू जो ये बनता है कि ये कंडीशन जो है ये इम्प्रैक्टिकल है कंप्लाई विद करना, सो दिस शुड बी कॉन्स्टिट्यूशनली चैलेंज, बट स्टिल द फेट ऑफ दैट हैज टू बी एग्जामिन्ड। सो आई हैव गिवन यू जस्ट अ वेरी पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन और अ पर्टिकुलर आई शुड से पॉइंट। आई नो इट इज नॉट वेरी कॉमन फॉर इन ईच एंड एवरी इंडस्ट्री, बट एज वी आर डीलिंग वेरी स्पेसिफिक माइनिंग इंडस्ट्री, सो इट इज अ वेरी वेरी आई शुड से कंबर्सम एंड इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम फॉर विच दे हैव वे आर वर्किंग वेरी स्ट्रिक्टली एंड आई शुड से फाइटिंग इट आउट टू कि एक अमाइकेबल सॉल्यूशन इसका कैसे निकले। एंड स्टिल दिस लिटिगेशन विल गो एंड टेस्ट इन वाटर्स इन फ्यूचर। अच्छा, राजस्थान में एक एडवांस रूलिंग है जहां पे एक माइनिंग वाले ने कोशिश करी कि सॉरी ERCC ने कोशिश करी जहां पे वो ये बता सके या कंक्लूड कर सके कि आई कैन कलेक्ट टैक्स, बट राजस्थान की EAR ये पर्टिकुलर केस के अंदर उन्होंने कहा नो सॉरी, माइनिंग के लिए तो जो माइनर जो माइनिंग एक्टिविटी कर रहा है उसी को रिवर्स चार्ज में सरकार को टैक्स जमा कराना है,
आपको कोई अमाउंट फॉरवर्ड चार्ज के अंदर पेबल नहीं होगा. वन यू कैन रेफर टू दिस एडवांस मीटिंग फॉर मोर बेटर अंडरस्टैंडिंग. चलिए मैं एक बड़े इंटरेस्टिंग इशू पे आने वाला हूँ. इवन दो दिस इशू इज आई शुड से नॉट रिलेटेड ओनली एंड ओनली टू द माइनिंग इंडस्ट्री. थोड़ा जतिन भैया ने भी जब अपना डिलीवरेशन दिया तो उसको टच किया. बट आपको ये प्रपोजिशन इन लाइट ऑफ दिस पर्टिकुलर जजमेंट गिवन बाय द ऑनरेबल लार्जर बेंच ऑफ सिस्टैट इन सीएसटी वर्सेस रेपको फाइनेंस लिमिटेड रिसेंटली इज वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड. इसमें इशू या बैकग्राउंड इस जजमेंट में क्या था पहले वो बता देता हूँ, देन आई विल कम टू माय पॉइंट. देखिए फोरक्लोजर चार्जेस होते हैं जो कई बार एनबीएफसी जो होती है वो लेती है. अगर कोई पर्सन जिसको उन्होंने लोन एडवांस किया होता है वो लोन की टर्म से पहले पेमेंट करने आता है, तो एक पॉइंट आया कि जो फोरक्लोजर चार्जेस हैं इस पे सर्विस टैक्स पेबल होगा कि नहीं होगा, जो कि एक एनबीएफसी ने कलेक्ट की. Because there were divergent views of travelers. There's one view which was saying, no, it is in the nature of interest and it is nature of compensation only. So there is no liability to pay service tax. There is otherwise what they are saying. No, no, sorry. It is a transaction where tax has to be paid because there is a service and consideration going on. जो larger bench of SESTAT है उसने बहुत ही closely examine करके बहुत ही I should say interesting point निकाल के दिया है. Even though that is a larger bench judgment of SESTAT, still इस ये आगे हाई कोर्ट में चैलेंज हो सकता है, लेकिन इसमें जो प्रिंसिपल ले डाउन किया है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है हम सबको समझने के लिए, क्योंकि जीएसटी के अंदर भी ये प्रोविजन बहुत ही ज्यादा आप लोगों को काम आ सकता है व्हेन यू आर डीलिंग अबाउट एनी काइंड ऑफ लिक्विडेटेड डैमेजेस अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट, कि उस पर टैक्स लगेगा कि नहीं लगेगा. जो कोर्ट ने हेल्ड किया वो ये था दैट अगर कोई कंसिडरेशन प्रोमिसर की डिजायर पे फ्लो नहीं करता so it will not be chargeable to tax. ये क्या बात है, इसको थोड़ा और बारीकी से समझते हैं. क्या कोई आदमी, या मैं यूं बोलूंगा effectively, कि जिस आदमी को सर्विस देनी है, जहां पे आई शुड से दिस एसएससी को एनबीएफसी को सर्विसेज देनी थी क्योंकि कंसिडरेशन उसको मिला, इज दैट एनबीएफसी विलिंग एंड आई शुड से इज दैट इंड्यूसिंग and requiring the other person कि नहीं नहीं आप आइए और मेरा payment पहले करिए ताकि क्या हो मुझे ये कमाई हो, वो कभी भी ये नहीं चाहते. That is an amount which they are taking as a condition contained in the contract that if you foreclose your loan, we are going to charge an amount from you and the justification for the same is this. That it is a kind of compensation for the loss of interest which may happen because now you are not going to carry out with our terms of the contract. You are not going to give us interest for the remaining term of the contract. अच्छा, मैंने आपके सामने एक particular portion जो GST law के schedule 2 का part है, वो highlight किया है. And I just read, agreeing to the obligation to refrain from an act or to tolerate an act or a situation or to do an act. This is deemed to be supplier services as per schedule 2. And the same clause was there under deemed supply given under the Finance Act 1994, that is the positive list is like, negative list is like. अगर हम इस clause को पढ़ते हैं तो department ने सब जगह एक नहीं, I find in each and every place जहां पे उनको financial statement के अंदर ये clause दिख जाता है that an amount is appearing in income from other sources. And the person say this is in the nature of penalty which is being charged or liquidated damages being charged under the stipulation given under a contract. कि उसने मुझसे माल जितना चाहिए था उतना नहीं उठाया या फिर timely मुझे I should say contract complete नहीं किया. इन सब की वजह से charge करते हुए जो भी amount अगर उनको दिखता है कि income from other sources से दिख रहा है, वो blindly they move forward invoking this clause and say that you have to pay me the taxes. Now the point which come up in light of this SESTAT judgment is कि क्या दोनों parties, क्योंकि देखिए अगर आप language देखते हैं इस clause की, there should be an agreement to tolerate an act. The person is not agreeing to tolerate an act anyhow because he is not even wanting that person to carry out that activity. लेकिन फिर भी अगर सामने वाला वो activity कर देता है तो वो कहता है कि ठीक है साहब आपसे ये activity, आपने activity करी तो अब आप मुझे पेनल्टी पे करो. आई एम नॉट एनी हाउ टॉलरेटिंग, कहीं पे भी मैं अग्री नहीं कर रहा हूं कि दैट आई एम गोइंग टू टॉलरेट दिस एक्ट ऑफ योर्स, कि आप आओ और मैं आपको इनवाइट करता हूं कि आप आओ और ये काम करो और मैं इसको टॉलरेट कर लूंगा. द पॉइंट इज नॉट दैट, ही इज नॉट इनवाइटिंग हिम टू अग्री टू टॉलरेट एन एक्ट. द पॉइंट इज एक
एक्टिव एक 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 कंडीशन गिवन अंडर अ कॉन्ट्रैक्ट है कि अगर आपने ये गलती करी तो आपको ये अमाउंट पेएबल होगा एंड फॉर दैट रीजन वी आर चार्जिंग एन अमाउंट एंड अकॉर्डिंगली द ऑनरेबल सेस्टैट इज वेरी कैटेगरिकली सेड दैट दिस अमाउंट इज नॉट लायबल टू सर्विस टैक्स एंड आई विल सजेस्ट यू ऑल दोस लिटिगेशन व्हिच आर पेंडिंग व्हिच मे हैपन इन जीएसटी और व्हिच आर पेंडिंग अंडर सर्विस टैक्स दिस जजमेंट कैन बी ऑफ गुड हेल्प in arguing the matter and in my view also if there is an amount which is clearly highlighted as liquidated damages or penalty will not require to pay any tax because this is not an activity carried out by a person for another for consideration this is how we can view this point I quickly because we are at 12:55 will quickly deal with one or two small issues and then I will conclude and then we can move to the question answers so we have discounts as an activity मैंने बहुत एलिबरेटली डिस्कस किया बट ये डिस्काउंट की एडवांस रूलिंग है 2018 की मैं आप सब लोगों को इस मैं आई विल नॉट रिपीट व्हाट जितिन भैया सेड बट वुड लाइक टू हाईलाइट पर्टिकुलरली 15(3)(b)(1) क्लॉज वेयर इट इज स्पेसिफिकली सेड दैट एज पर द टर्म्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट इट हैज बीन आइडेंटिफाइड दैट देयर इज नीड टू बी सम डिस्काउंट इन फ्यूचर यहाँ पे मैं ये बताना चाहूंगा इस एडवांस रूलिंग के अंदर डिपार्टमेंट ने बहुत कैटेगरिकली इंटरप्रिटेशन दिया अच्छा फैक्ट्स क्या थे मैं बता दूं फैक्ट्स ये थे कि जो डीलर जो अल्ट्राटेक है वो एक डिस्काउंट दे रहा था टू इट्स डीलर ऑन अकाउंट ऑफ रिविजन ऑफ प्राइस क्योंकि क्या होता है सीमेंट इंडस्ट्री में बड़ी दिक्कत है कि इसके जो प्राइजेस होते हैं पर बैग दे आर वेरी वॉलेटाइल और कई बार ये हो सकता है कि डीलर ने जब सामान खरीदा हो उससे भी कम रेट पे उसको वही सीमेंट का बैग आगे बेचना पड़े बिकॉज ऑन अकाउंट ऑफ वॉलेटिलिटी ऑफ प्राइजेस सो इन दैट केस द अल्ट्राटेक एज अ मैन्युफैक्चरर प्रोटेक्ट्स इट्स डीलर बाय गिविंग सम डिस्काउंट्स तो डिपार्टमेंट ने जब वो टर्म्स ऑफ द कॉन्ट्रैक्ट को एग्जामिन किया जहां पे ये डिस्काउंट का डिस्कशन था उन्होंने कहा बाकी सब डिस्काउंट्स है क्वांटिटी डिस्काउंट कैश डिस्काउंट उन सब में हमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन हमें प्राइस वेरिएशन क्लॉज की वजह से जो डिस्काउंट ऑफर करा उसमें ये दिक्कत है दिस आर नॉट आइडेंटिफाइड एट द टाइम व्हेन द कॉन्ट्रैक्ट हैज बीन एंटर्ड इनटू सो व्हेन आर व्यू वी आर नॉट क्वालिफाइंग इट अंडर 15(3)(b)(1) एंड अकॉर्डिंगली नॉट गिवन अ बेनिफिट मेरी सभी जनों से ये रिक्वेस्ट है If you are either drafting a contract where you have to put this clause or you have to advise to your clients on any contract which is coming to you, please have a reading of this advance ruling. And then just to avoid that litigation, you try to design your policies in this manner by which you can very specifically include in the terms of, I should say, discount that yes, the discount is identifiable in terms of monetary amount also as well as the discount is ascertained as per the terms of the contract so that this unwarranted litigation should not come into picture and next very important issue again that is related to mining ye ek litigation tha jo just gst ke baad chalu hua uske baad bahut aage tak gaya lekin ab ye settle hota hua dikh raha particularly with respect to I should say rajasthan issue itna sa hai ki kya mining activity karne ke liye jo diesel खरीदा गया बाय द पर्सन हु इज कैरिंग आउट माइनिंग एक्टिविटी इट कैन बी प्रोक्योर्ड ऑन द बेसिस ऑफ फर्निशिंग अ सी फॉर्म इफ इट इज एन इंटरस्टेट परचेज ऑफ द डीजल क्योंकि क्या होता है माइनिंग एक्टिविटी करते हुए मेजर खर्चा लगता है आई शुड से डीजल का जो कि इक्विपमेंट्स में डलता है जो माइनिंग एक्टिविटी में कैरी आउट करता है और अगर उसकी रेट 22% से 2% पे आ जाए ऑन अकाउंट ऑफ फर्निशिंग ऑफ सी फॉर्म इट्स गोइंग टू ह्यूज मेक अ ह्यूज आई शुड से गेन बिकॉज़ दिस इज नॉट पार्ट ऑफ सेगमेंट दिस सीएसटी इज नॉट पार्ट नो मोर पार्ट ऑफ द करेक्ट चेन अगर वो 22 से 2 पे आ जाए जस्ट बाय हैविंग सम लिटिगेशन विद द कोर्ट दैट इज वेरी बेनिफिशियल और अब तो मैं ये बोलूंगा कि एक लिटिगेशन किसी और ने चालू किया दिस हैज बिकम सेटल्ड डिपार्टमेंट कई केसेस में अब जो मुझे पता लगा यस्टरडे दैट यस दे आर इजीली गिविंग सी फॉर्म अगर नहीं भी दे रहे यू कैन अप्रोच टू द कोर्ट एंड कैन से that there is not one that even there is a judgment which has been appealed by Punjab and Haryana High Court on which SLP of the department has been rejected by Honorable Supreme Court in Rajasthan also there is a SB judgment which has been when appealed by the division bench in SAW it has been rejected so it is a settled proposition that a person who is carrying out a mining activity can get a can obtain a C from his jurisdiction and can give it to the state and accordingly can get a relaxed rate of 2% So for all those who are in this activity can take advantage of this. With this, I hand over to Daksha so that we can have question answers and other discussion there. Thank you.
Rahul sir, for enlightening us on the issues, I'm sure our members would be benefited with the knowledge we share with us. Thank you, sir. Now, at last, I would like to call Mr. Kuldeep Gupta, Secretary of ICI Jaipur Branch, for vote of thanks. You can call for queries if any members have. It is requested to all the members, if any member have any query regarding the topic, please raise your hand or mention in chat box so that our expert, our Virender Sehwag and Sachin Tendulkar can respond your bugli. See, I have received a couple of queries on this chat box privately. Okay. Make it publicly. So when it is private, then I think I should not name them. Just a minute. Just we were discussing, we have given that topic which is actually requires us to deliver upon many issues, but yes, the paucity of time, we have been able to justify, I hope so. So even I have certain queries. Sir, I have received one query. What we can conclude from the deliberation whether the royalty, DMS and NMET is taxable under GST or not in case of SEC having mining of iron oxide, and as of now they are paying GST. Anil ji, thodi si awaaz hi ko kar rahi thi, mujhe ek baar wapas bataye issue kya tha exactly, please in my opinion, logistic charges are to be taxed at the rate of the same vehicle, let it be 4 or 2 vehicle, of the same rate. Careful का मतलब एक और है कि accounting entry जरूर check कीजिए कि maybe there is not a name of logistic charges or handling charges not there. It is otherwise pending in the balance sheet. So all these accounts are subject to tax at the rate of the main component, that is vehicle. Rahul, you can take next query. So the next point which is there with me is regarding that with respect to old liability, the people are asking कि royalty के अंदर जो old liability उसका अपन क्या करें? और अगर हमने अभी मैकेनिज्म आरसीएम में नहीं दिया तो क्या होगा? दैट इज अ क्वेरी बाय सीए एसएन शर्मा. तो सर देखिए, टैक्स नहीं दिया तो वेरी वेल, बहुत क्लियर है कि सरकार टैक्स विद इंटरेस्ट वसूलेगी और पेनल्टी के ऊपर आपके पास एक आर्गुमेंट बचेगा कि यस दिस इज अ डिस्प्यूटेड इशू. सर चैलेंज क्या है रॉयल्टी के अंदर? मैं ये मानता हूँ कि सर्विस टैक्स के टाइम में 100% एक बिजनेस कॉल था कि आपकी लायबिलिटी बहुत बढ़ रही थी और एक खड़े रहने की जगह थी कि आप इसको टैक्स के लाइट में आर्ग्यू करा लीजिए सुप्रीम कोर्ट तक, ये मैटर गया. लेकिन दिक्कत ये है, पता नहीं ये कब सेटल होगा, क्योंकि लार्जर बेंच का के पास एक मैटर का जाना, उसका सेटल होना, इट माइट टेक गुड टू माय एक्सपीरियंस 5 to 7 years. तब तक अगर आप इंटरेस्ट एक्यूमुलेट करते हैं तो मेरा व्यू होगा कि नहीं, ये बहुत लड़ाई आपके लिए मुश्किल होने वाली है. तो एटलीस्ट बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से कई ऐसे लिटिगेशन होते हैं जहां पे आपको एडवाइस करना पड़ता है, पे टैक्स एंड रिड्यूस योर इंटरेस्ट लायबिलिटी एंड देन फाइट इट आउट. Now, so far, so good. Then definitely depends upon SEC के पास उतने funds available हैं pay करने के लिए particular this time or not. But एक issue ऐसा है जिसमें pay करके लड़ाई करी जाए तो ज़्यादा better होगा. This is not my personal view. And so far, so good. GST के अंदर अगर अपन बात करें और pay अगर अपन करते हैं और input अपन को मिल रहा है, तो मेरा मानना है why to go into this litigation again. मैं वैसे बहुत aggressive view देता हूँ चीजों को लेके, जैसे अभी कुलदीप जी ने बोला, but many times you have to be very cautious about the businesses also. Or long-term implication of any transaction. So when you have something as a credit mechanism available, why not to avail that facility? This is what my answer to CA SN Sharma. But just add karunga ek line what Rahul said. Please mind, it is with the matter is pending with a 9 judges constitutional bench. Will take time. It's not even a larger bench. It's a constitutional bench of 9 judges, jo ki tax laws mein rarely kabhi constituted hoti hai. और उसके बाद लाइन लगा के उसी चीज के ऊपर वो रेंटिंग ऑफ सर्विसेज वाला केस भी पेंडिंग है और बहुत सारी चीजें पेंडिंग है. सो भैया पॉइंट ये ना 100% इको विद व्हाट देयर पॉइंट ये कि सर्विस टैक्स का इशू भी पहले डील नहीं होगा. पहले वो डील होगा कि वेदर देयर इज अ टैक्स, वेदर रॉयल्टी इज अ टैक्स,
और उसके बाद उसका एक ऑफशूट निकलेगा कि क्या उसको सर्विस टैक्स लगना चाहिए. सो बहुत बड़ा इशू है, नॉट अ इजी लिटिगेशन. वेरी ट्रू. सो आगे आई थिंक एक मिनट, I've got one more query. Who get ITC of insurance charges if under section 15.2 is applicable? See, 15.2 is always applicable. ऐसा कुछ नहीं है 15.2 applicable नहीं होगा. और insurance charges हमेशा होने वाला क्या है? Insurance में जो service provider है, provider है insurance company है, और recipient है वो जो कि end consumer है, यानी जो buyer है car का वही है. तो जो credit मिलेगा वो भी उसी को मिलेगा. Recipient वही है. Insurance charges ultimately the person responsible to pay is recipient. That means buyer. तो क्रेडिट उसी को मिलने वाला है. दैट पर्टिकुलर पॉइंट वाज विद रिस्पेक्ट टू कि वैल्यूएशन में कहीं इंश्योरेंस चार्जेस कवर नहीं हो जाए जस्ट बिकॉज पेमेंट सामने वाले के थ्रू रूट हुआ है. सो आई हैव जस्ट सजेस्टेड कि उसको प्योर एजेंट वाले जितने भी आपके प्रिकॉशंस हैं उनको जरूर ध्यान रखिए. आई हैव क्वेरी ऑन क्वेरी का ये पॉइंट है, प्लीज स्पेयर सम मोर टाइम ऑन डेमो कार्स. आई थिंक काफी देर पहले का मैसेज है तो अभी तो टाइम इज ऑलरेडी ओवर. सो एनीवेज नो मोर क्वेरीज. सम पर्सनल कमेंट्स आर देयर, नो मोर क्वेरीज आर देयर. अगर कुछ है तो आप लोग बता सकते हैं. हेलो सर, राहुल सर, ऐसे मैं बोल रहा हूँ, अगर मार्बल जो है वो फ्री डिलीवरी करवा रहे हैं माइनिंग से क्लाइंट के साइड पे खुद के व्हीकल्स हैं, तो क्या उसके ऊपर जीएसटी का कुछ फर्क पड़ेगा? एक बार वापस बताएंगे क्या आपकी, हम क्या करा रहे हैं? मेरे पास सर माइनिंग भी है और मेरे पास ट्रक भी है. हाँ, मैं ट्रक में माल लोड करता हूँ और क्लाइंट की साइड पे डिलीवर करता हूँ उसको. उसमें डिलीवरी का कोई चार्जेज नहीं लेता, जो ले रहा हूँ सिर्फ गुड्स के ले रहा हूँ चार्जेज. ठीक है, तो इससे कुछ जीएसटी में कुछ अलग इम्प्लीमेंटेशन कहीं कहीं कुछ फर्क पड़ेगा? अभी जितिन भाई ने भी ये डिस्कशन किया कि अपन को देखना पड़ता है वैल्यूएशन ऐसी ट्रांजेक्शन के केस में. आपने तो और इफेक्टिवली ये क्लियर कर रखा है कि मैं कोई सेपरेट चार्जेस ट्रांसपोर्टेशन के नहीं ले रहा हूँ. मेरी तो अंडरस्टैंडिंग ही यही है कि आप मुझे से जो मार्बल खरीदेंगे वो मैं आपकी प्रमाइसेस तक पहुंचाऊंगा. सो तब मेरे हिसाब से अगर आपने ट्रांसपोर्टेशन को अलग चार्ज लिया होता और उस पर जीएसटी नहीं दे रहे होते तो कोई इशू बनता. लेकिन आप तो ये कह रहे हैं कि मेरा जो प्राइस है दैट इज इंक्लूसिव ऑफ माई ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट. तो मेरे हिसाब से इट विल नॉट बी एनी लिटिगेशन. आप जो फाइनल प्राइस अपने बायर से चार्ज कर रहे हैं उस पर एप्लीकेबल गुड्स की रेट पे टैक्स जमा करिए. इसमें सर एक क्वेश्चन हो रहा है, मेरी प्राइस है वो सबके लिए सेम है, मैं मार्बल का एक ब्लॉक है उसकी प्राइस सेम है, चाहे वो मेरे को डिलीवर उदयपुर करना हो चाहे अजमेर करना हो, उससे कहीं पे कुछ ही कोई प्रॉब्लम हो सकती? नो, बिकॉज़ सी दैट इज हाउ यू वांटेड टू डिजाइन योर प्राइस. द डिपार्टमेंट कैन नेवर कम एंड क्वेश्चन ट्रांजेक्शन बिटवीन टू पार्टी सेइंग कि नहीं साहब आपने उदयपुर डिलीवर किया और एक अगर आपने कर्नाटक डिलीवर किया तो आपको प्राइस ज्यादा चार्ज करना चाहिए. दिस इज माय प्रेरोगेटिव, मैं क्या प्राइस डिसाइड करता हूँ, मेरे प्रॉफिट मार्जिन कैसे मेंटेन करता हूँ, मेरे को कोई ज्यादा मेरा कोई रेगुलर बायर है कोई ऑफन बायर है. डिपार्टमेंट कैन नॉट एंटर इनटू योर शूज एंड कैन डिसाइड कि नहीं ये प्राइस. सर वन मोर क्वेश्चन, जीएसटी में जो अपन आरसीएम जमा करा रहे रॉयल्टी वाला, हाँ, वो अगर अपन ने पर्टिकुलर किसी ईयर में नहीं करवाया, अब अगर अपन करवाते हैं, हाँ, अब अगर उसका करवाना चाहें अपन फॉर द सेविंग ऑफ इंटरेस्ट एंड फ्यूचर लिटिगेशन, तो क्या उसका इनपुट ले सकते हैं? अपन बात करें सर्विस टैक्स की नहीं, अपन बात करें जीएसटी डिजाइन में, है ना? जीएसटी की जी. जतिन भैया, हियर वी कैन टेक अ पॉइंट जहां पे हमारे आप एज अ प्रोफेशनल भी बड़ा डिस्कशन चलता है कि क्या कोई रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी, आप इसको इस वाले इशू को छोड़ दीजिए, मैं तो एक जनरल बात कर रहा हूँ कि कोई पास्ट 17, 18, 18, 19 की रिवर्स चार्ज की लायबिलिटी आप आज जमा कराएंगे तो क्या आपको उसका इनपुट मिलेगा कि नहीं मिलेगा? दैट हैव कम अप एज अ पॉइंट. तो मैं इस आपके सवाल को पर्टिकुलर इस रिस्पेक्ट में दो पार्ट्स में बांट देता हूँ. आप ये सोच रहे हैं कि पहले तो मैं वो लिटिगेशन अवॉइड करने के लिए टैक्स तो जमा कराऊं लेकिन उसकी कॉस्ट सिर्फ इंटरेस्ट तक की बियर करूं, बाकी तो मैं अपने इनपुट का पार्ट बना के उसको नलीफाई कर दूं. दैट इज हाउ यू आर थिंकिंग ऑफ एज अ प्लान. इसमें चैलेंज इतना है कि रिवर्स चार्ज के अंदर जो डॉक्यूमेंट है जिसका आप इनपुट टैक्स क्रेडिट लेना चाहते हो या जो प्रोविजन है उसमें कहीं पे एक इंटरप्रिटेशन इशू
इश्यू आता हुआ दिखता है कि 17-18 का डॉक्यूमेंट क्योंकि इज नॉट इन अकॉर्डेंस विद लॉ तो आपको क्रेडिट इसका नहीं मिलेगा. हाउएवर मैं अगर आपको ये सजेस्ट करूं इस पर्टिकुलर ट्रांजेक्शन के अंदर जो आप मुझे डिस्कस कर रहे हैं ये एक वर्थ टेकिंग का कॉल है क्योंकि वहां पे जो इंटरप्रिटेशन क्लॉज है उसको हम लड़के मान सकते हैं कि फ्यूचर में सेटल करा लेंगे और वो एक अच्छा एग्रेसिव पॉइंट भी है कि आप उस टैक्स को जमा कराएं और इनपुट लें एंड वी विल सी ओवर अ पॉइंट ऑफ टाइम अगर डिपार्टमेंट लिटिगेट करता है कि नहीं 17-18 का डॉक्यूमेंट है उसके बेसिस पे आपने आज टैक्स का क्रेडिट लेने की कोशिश करी सो वी विल नॉट अलाउ बट इस लिटिगेशन को हायर फोरम्स पे मेरे हिसाब से कंटेस्ट किया जा सकता है और आपके वाली पोजीशन में तो आपको करना भी चाहिए बिकॉज दैट इज गोइंग टू नॉट क्रिएट एनी काइंड ऑफ एडिशनल बर्डन अपॉन यू. अगर जीत गए तो क्रेडिट ही मिलेगा एंड दैट विल बी अ पॉसिबल आई शुड से फेवर टू यू टू द क्लाइंट टू गिवन. जतिन मैं प्लीज ऐड इस वाले में जो अपना व्यू रहता है. हाँ मैं थोड़ा सा इसमें ऐड कर देता हूँ ये कि देखिए जो क्रेडिट है क्रेडिट का जो रिसीट है दैट इज स्पेसिफिकली बेस्ड ऑन अ पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट जो कि हम टैक्स इनवॉइस या चार अलग जो डॉक्यूमेंट्स और हमें बताए गए हैं रूल 36 में उसके ऊपर आता है. सो वन ऑफ द डॉक्यूमेंट इज आरसीएम इनवॉइस. जैसे हम पहले जो अर्लियर रिज्यूम में हम वैट इनवॉइस या ड्यूटी पेइंग डॉक्यूमेंट वर्ड यूज करते थे उसी तरीके से यहाँ पर स्पेसिफिक डॉक्यूमेंट है टैक्स इनवॉइस प्लस 4 यानी टोटल 5 डॉक्यूमेंट हैं. अमंग देम वन इज इनवॉइस मेड अंडर सेक्शन 31(3)(f). आई एम श्योर जब किसी आदमी ने आरसीएम पे नहीं किया तो उसने आरसीएम इनवॉइस तो नहीं बनाया होगा. दिस इज फॉर श्योर. ये मैं मान सकता हूँ अजम्पशन एंड अज्यूमिंग दिस थिंग कि जब आप आज आरसीएम पे करने जा रहे हैं तो आप आज RCM का invoice बनाएंगे, यानी current अब बनाएंगे, तो जो tax in, जो eligibility बन रही है credit लेने की, वो मेरे हिसाब से current period में बन रही है. One, question आता है कि 16(4) apply होता है क्या? तो 16(4) में जो reference है, that is respect to particular invoice or debit note. So मेरे हिसाब से 16(4) का writer उसमें नहीं आता है. The challenge would be of interest. The challenge would be of interest. कि इंटरेस्ट आपका कॉस्ट पड़ने वाला है जिस तरीके से हम बात कर रहे हैं. तो वर्थ टेकिंग है कि जब आप आज की रेट में क्रेडिट ले लीजिए और इनवॉइस अभी बनाए. ये चीज ध्यान रखिएगा क्योंकि देखिए अल्टीमेट क्रेडिट लेने के पीछे जो चीज जाती है वो होती है ड्यूटी पेइंग डॉक्यूमेंट. तो वो आपका ड्यूटी पेइंग डॉक्यूमेंट आज का बन रहा है. सो आई बिलीव क्रेडिट मिलना चाहिए, इसमें कोई तकलीफ ज्यादा आएगी नहीं है. डेफिनेट लिटिगेशन वगैरह तो हो ही सकता है, उसकी कोई बात नहीं. एक आर्गुमेंट मैं बता देता हूँ जो राहुल ने भी एक पॉइंट बताया था कि देयर इज एन इंटरप्रिटेशन कि आपको जो इनवॉइस था क्योंकि वो विद इन लीगल टाइम फ्रेम नहीं बना, क्योंकि राहुल जी जो बोल रहे थे वो था सेक्शन 31 में टाइम फ्रेम दिया हुआ है आपको कितने टाइम में इनवॉइस आपको बनाना है. अब उस टाइम में आपने इनवॉइस नहीं बनाया तो आई वुड से कि अगर मैंने कोई काम एक्स काम नहीं किया तो मेरे ऊपर कॉन्सिक्वेंसेज वाई नहीं करने के नहीं हो सकते. तो कॉन्सिक्वेंसेज मेरे ऊपर एक्स काम मैंने नहीं किया तो एक्स का जो डिफॉल्ट की पेनल्टी लगनी है, लेट फीस लगनी है, जो भी लॉ में कॉन्सिक्वेंसेज है वो आप करवा लीजिए. दैट मींस कि अगर मैंने इनवॉइस टाइम से नहीं बनाया था, इनवॉइस मैंने आज बनाया है, तो इनवॉइस नहीं बनाने की या इनवॉइस डिले करने के लिए जो 122 में पेनल्टी लगती है वो लगा लो, लेकिन क्रेडिट कैसे डिसअलाउड कर दोगे. सो ये मेरा पॉइंट है या आर्ग्यूमेंट जो कि कोर्ट में रहने वाला है वो इस तरीके से चलेगा. और ये आर्ग्यूमेंट वैट रेरा में बहुत होता था, कॉमन आर्ग्यूमेंट था और बहुत चलता भी था. इसमें कोई मेरे को लगा नहीं पहले प्रॉब्लम आई. इसमें एक छोटा सा ऑपरेट करूंगा सर, मैं अगर अभी जमा नहीं कराता हूं और आपका वॉइस म्यूट कर दिया, ज्यादा सवाल के लिए दे रहा हूं. जी सर, मेरा क्वेश्चन जतिन सर से है. सर आपने एक वो जो आपने कि जहाँ पे हम ना वो हमारा इंश्योरेंस का जो ट्रांजैक्शन वैल्यू वो 1,00,000 का है और जो एनसीबी है नॉन क्लेमेबल बोनस वो हमारा 10,000 का है, तो आपने ये कहा था कि वो एक ही सिंगल ट्रांजैक्शन है, तो सर वहाँ पे हमारी ट्रांजैक्शन वैल्यू जो हमारी फाइनल होगी वो 1,00,000 की होगी कि 90,000 की होगी? 90,000. अच्छा, मतलब उसको सेट ऑफ कर देंगे, लेकिन हमारी जो always, always.
basically that is a how I am determining my consideration. कल को अगर आप मान के चलो अपने किसी क्लाइंट को कुछ ऐसे फीस वो देने लग जाएं कि हाँ भाई इस बार आपने मेरे से रिटर्न फाइल करवाया, आई चार्ज यू 20,000 रुपीज, नेक्स्ट ईयर भी करवाओगे तो आई विल चार्ज यू 18,000 रुपीज ऑन द सेम वन. क्या हुआ ये सर्विसेज, क्या उसने सामने वाले ने आपको कोई सर्विस दी या आपने सामने वाले को सर्विस दी? आपने सर्विसेज दी, इट इज ओनली अ मोड ऑफ डिटर्मिनेशन ऑफ योर सर्विस चार्जेस 18,000. दिस इज व्हाट आई एम सेइंग इन इंश्योरेंस ऑल्सो, दिस इज ओनली अ मोड ऑफ डिटर्मिनेशन ऑफ consideration for that particular services. So it will be 90,000 only. Okay, so thank you so much for clarifying. Welcome. So one more query has come. I shared the button, sir. Aapne kya, kaise bheja? I could not understand. On set, the main contractor provides work contract service to the railway department is flexible at the rate 12%. The main contractor subcontracts the same work to the subcontractor on a labor rate basis. Thus, the subcontractor is eligible for concessional 12% or what will be the tax rate for the same subcontractor? That means different contract हो गया ना. जो मैं समझ पाया उसमें ये है कि work contract जो है वो तो main contractor कर रहा है, उसके बाद उसने मैन पावर सर्विसेज या सब कॉन्ट्रैक्टर सर्विसेज का एंगेज किया, दैट विल गो इनटू 18%. ओके, मैं इसमें बस एक सी बात है, वो रेट क्लासिफिकेशन में लिखा हुआ है दैट द नेचर ऑफ एक्टिविटी व्हिच यू आर कैरिंग आउट. तो ये बहुत स्पेसिफिक, वो रेट एंट्री देख के ही आंसर अपन कर पाएंगे, बिकॉज देयर दे से कि सर्विस सर्विस कैरीड आउट फॉर रेलवेज. सो कॉन्ट्रैक्ट दैट, यस, सो यू आर रेफरिंग एंट्री नंबर 3, करेक्ट? यस यस. तो वो मुझे लग रहा है एंट्री नंबर 3 इज ओनली एंड ओनली फॉर वर्क कॉन्ट्रैक्ट. यस, अब मुझे जो इनकी क्वेरी से लग रहा है दैट दे आर ट्राइंग टू रिलेट अपॉन कि वेदर किसी एंट्री के अंदर जहां पे, वरना तो इशू ही नहीं बनेगा. वो तो बहुत क्लियर है जो आपने बताया कि 18% लेबर का होना चाहिए और वर्क्स कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है. तो बट इफ देयर इज एन एंट्री टू इंटरप्रिटेशन, वी हैव टू डेफिनेटली लुक इनटू द नेचर ऑफ वर्क. अब वो लेबर हो या वर्क्स हो, उससे I will say that will not create any difference. मैं अभी read भी कर पा रहा हूँ. इसमें जो इन्होंने लिखा है ना, उसमें साफ लिखा है subcontract on a labor basis. That's it. उसमें कोई material नहीं है. Yes. So material नहीं है. I think one more. आगे उस third entry की बात करें तो definitely वहाँ works contract है. वहाँ तो आपको कोई relaxation मिल नहीं पाएगा because you are labor contractor. Just I think I have received one more question from Mr. Balu. Sir, we believe that ITC restricted on insurance of vehicle as ITC restricted to motor vehicle section 17(5). Example, insurance on manager's vehicle for which ITC restricted and we have applied. We are not availing ITC on such insurance. ठीक है, उसमें कोई problem नहीं है. Mr. Balu, इसमें कोई problem नहीं, जो आप कर रहे हो correct है. जहां पर ITC available नहीं है, on those cases, you can capitalize it very well. Not a problem. Yeah, I think Diksha ji एक और कुछ भेजा है. Welcome, Balu ji. Automobile dealers dealing in used car pays tax on marginal value. Please advise where the basic value, that is other than margin, should be declared in GSTR 1 and GSTR 3. We see, that's an interesting one. जब हम valuation की बात कर रहे हैं, तो please mind दो अलग-अलग provision हैं. आप किस rule में, किस provision में जा रहे हैं, वो important है. There is rule 32.5, जो आपका valuation rule है और बताता है कि अगर मान के चलिए आप used goods के dealer हैं, not specifically maybe car. Use goods में डील करते हैं, इन दैट केस ऑल्सो देर विल बी अ मार्जिन स्कीम. ये 1st जुलाई 2017 से अवेलेबल है. सेकेंड इज नोटिफिकेशन नंबर 8/2017, जिसमें की विच इज एन एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन टू द टैक्स कंप्यूटेड एज पर दैट नोटिफिकेशन. उससे उस नोटिफिकेशन से ऊपर जितना भी नॉर्मल टैक्स आता है उसको एग्जेम्प्ट कर देते हैं. अगर आप मार्जिन स्कीम 8/2018 की बात कर रहे हैं, नोटिफिकेशन डेटेड 25 जनवरी 2018, जो कि स्पेसिफिकली फॉर व्हीकल है, जहां पर मार्जिन के ऊपर 12% और 18% का रेट दिया हुआ है, उस केस में जो वैल्यू है दैट विल बी आर वैल्यू एज पर सेक्शन 15. वहां पर जो जाना है आपके रिटर्न्स में, वो जो आपकी ट्रांजेक्शन वैल्यू वही जाएगी और जो आपका टैक्स है वो उसके अकॉर्डिंगली कैलकुलेट हो जाएगा, दैट्स इट. लेकिन अगर आप 25 जनवरी 2018 से पहले की बात कर रहे हैं, क्योंकि तब तो वो पुराना, वो उसके पहले वाला एग्जम्पशन नोटिफिकेशन नहीं था, तो इन दैट पर्टिकुलर केस जो आपकी ट्रांजेक्शन वैल्यू होगी वो 32.5 के हिसाब से होगी. अगर आप यूज गुड्स में डील करके उसका बेनिफिट ले रहे हैं, दैट मार्जिन वैल्यू विल बी द ओनली वैल्यू.
ठीक है, तो ये बहुत कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग है, क्योंकि 25 जनवरी 2018 के बाद तो एग्जेम्पशन नोटिफिकेशन इज मोर बेनिफिशियल, तो एवरीवन विल गो इनटू दैट, तो दोनों में काफी डिफरेंस है उन चीजों में. आई थिंक इट्स ओवर नाउ. Thank you so much, sir, for enlightening us on the issues, and I'm sure our members will be benefited with this. Now, at last, I would like to call Sri Kuldeep Gupta, Secretary of ICA Jaipur Branch, for vote of thanks. Thank you so much, Daksha, for your precious time for institute and for the profession. I would like to thank you, our Sachin Tendulkar, Jatin Arjai, sir, and Virender Sehwag, राहुल लखवानी सर, बिकॉज आपकी जैसे अभी मीटिंग स्टार्ट होने से पहले भी ये डिस्कशन हो रहा था कि आपकी पिछले 3-4 प्रोग्राम में आपकी जोड़ी होती है, तो सर जैसे बॉलीवुड में जैसे चलती है जोड़ी, जैसे विशाल शेखर शंकर एहसान लोए, वैसे सर आपकी जतिन राहुल की सर जोड़ी बड़ी हिट है, और मेंबर सर फिर आप सीए तो ही है, फिर एडवोकेसी वाला व्यू भी आप दोनों शेयर करते हैं, तो मेंबर को ये लगता है कि ठीक है हम एक होता ना कि सिर्फ सीए का व्यू नहीं, एक एडवोकेट का व्यू भी हमें इसमें मिलेगा कि कौन से मैटर पर लिटिगेशन में जाना चाहिए, कौन से में नहीं जाना चाहिए, और जिस टाइम में जीएसटी में ड्यू डेट ही याद रखना मुश्किल होता है, उस टाइम में आप इनको इतना डिटेल डिलिब्रेशन में आप करते हैं. अभी मेरे पास एक दो मेंबर के क्वेश्चन आया कि इतनी तो मेरी क्वेरी भी नहीं थी, जितना उससे ज्यादा उन्होंने आंसर कर दिया, मैंने इस पॉइंट ऑफ व्यू से तो मैंने मेरी क्वेरी नहीं पढ़ी थी मैंने, तो उससे ज्यादा उन्होंने मुझे बताया. तो ये कुछ खूबी है सर आपके, जो जो मेंबर्स जो आपको पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, आपके जो सेशंस होते हैं उनको थोरोली आप एंजॉय करते हैं. Thank you so much, and I also thank today's coordinator, moderator, CA Daksha Agarwal, for spare your time for the profession. Or I would like also thank to our director, program director Ari Sharma sir. उन्होंने जैसा as usual हमारे as a guiding force की तरह आप इस पूरे जो है कि marathon हमने जो चलाई थी industry wise analysis of GST. इसमें आप एक तरह से टॉर्च बीयरर की तरह आप हमारे साथ रहे और हमें गाइड करते रहे, और ब्रांच के लिए प्रोफेशन के लिए आपने हेल्प करी. और अंत में धन्यवाद कहना चाहूँगा मैं सभी व्यूअर्स का कि जयपुर ब्रांच की तरफ से जो भी एक्टिविटीज हो रही है उसमें आपके हमेशा आपका सपोर्ट मिलता है. मैं एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन और देना चाहूँगा, जैसे मेम्बर्स की क्वेरीज आ रही थी कि सर स्टैंडर्ड ऑन ऑडिटिंग पे ठीक है, बाकी बिग फोर या बड़ी कंपनीज वगैरह जो फॉलो करती है, बट एसएमई भले ही वो बिजनेसमैन हो या एसएमई प्रैक्टिशनर्स हो, उसके लिए क्या होना चाहिए, उसमें हमें क्या ध्यान रखना चाहिए और कौन से हमारे ऊपर ज्यादा एप्लीकेबल है, उन सब चीजों को देखते हुए आज शाम को 4 बजे सीए अनिकेत तलाटी सर जो कि सीसीएम है और अहमदाबाद से है, उनका सेशन है, आप सभी ज्वाइन करें. और जो एक बहुत ही अच्छा टॉपिक है एसएमई, क्योंकि मतलब एसएमई के लिए जो स्टैंडर्ड ऑडिटिंग, उन सब का एक आप लाभ ग्रहण करें. थैंक यू सो मच सर, थैंक यू. With this, we come to the end of meeting. Thank you. Stay healthy and stay safe.